All right, let's go, guys. Let's not wait for another 30 seconds. We are live. We are live. And yeah, we've this is not Sunday special, right? Yeah, I think I'd remove that. I don't know why it has come. So today we are playing the Thursday Deep Stacks and the Thursday Thunder. But I'm completely gone, guys. I'm exhausted. I'm drained out. My body and my mind both don't have energy for poker tonight. But then poker is love. We like poker too much to let go of an opportunity to stream. And here we are, a bit early also, so that we can get it going. Because I was feeling so sleepy, I thought, why not just start playing? Otherwise, I'll fall asleep. So here we go. We're gonna register for the Thursday Deep Stacks. Yep, you ought to come here, sir. We're gonna be registering with 156 big blinds. Wow, that's too much, huh? Last time I thought I registered at 9 o'clock and I was getting 90 big blinds. So I thought I should, if it's called deep stacks, why not play it deep, right? Why not play at 100, 120 big blinds? But this is a bit too much, right? 156. Alok Savatthi in the house says, good luck, have fun. Thank you, sir. Welcome to the stream. Rohan Khan in the house says, good luck, bro. Thanks a lot, Rohan. Welcome to the stream. So yeah, I've been partying a lot since last 2 days. My school friends from my hometown were in Goa. They were at my place and they were visiting, and I went all out, man. Because the entire March, I played a lot of poker. I didn't do anything. I never went out. So 2 days, I was like, okay. I didn't have any streams, I didn't play anything. I was like, let's go, let's have some fun. So yeah, and today it's taking a toll on me. So yesterday, day before yesterday, the entire day I was roaming around in the hot Goa sun, visiting different places, drinking a lot of cocktails, and today I'm gone. Today my body is drained out. Yeah, 125 big blinds is fine. I like playing with 125 big blinds. That should do. Sehat says, good luck versus others. See you on the tables. Let's go. Good luck to you, sir. And hopefully, I run good against you also. Rohan Khan says, maybe खेल रहा हूँ starting एक bullet. लग गया मेरे पास kings थे और सामने वाले के पास aces. The classic aces versus kings. हाँ. Good luck, Rohan भाई. आज बनाते हैं कुछ. I think because of so many cocktails, I'm gonna have some acidity problems, so I'd rather just chew on this Daijin right now. Man, I am. Oh, at this age, I shouldn't be partying that hard. I partied really hard for 2 days. And right now it's like, my body is like, what's wrong with you, bro? You're not in your 20s anymore. Rohan's ID is Rohan865. Sehaj's ID is Zeno Markolov or something like that. All right, guys, so welcome to the stream. I mean, obviously, if I had an option, if I didn't have to do anything, I would be sleeping, but then I had to stream, and I was like, okay, let's not postpone it. I want to play some poker because since last 2 days I haven't played any. And obviously, to play poker, I'm like always in the mood. So hopefully, as the session progresses, I'll be in like z in the zone also. We want to be in the zone 100% today because we want to run deep in this deep stacks. With the first place, obviously it's not gonna be this much, it's gonna go down. Probably it's gonna be around 1.5, 150K, or if it's close to 200K, then nothing like it. So yeah, we wanna run deep. Cause you know what, the min cash will go down to 10K or 9K, right? So this will also go down like that. So this would go down to less than 3 times, right? So yeah, we don't want it to be like 100K. But I'm sure it'll be like around 150K, I guess. So yeah, there we go. Yeah.
Warhead 1998 says hello, hello, good luck, good luck. Welcome to the stream, Warhead. Welcome to the stream. So I'm not hungover, but it's just that my body is like, go to bed, man. Just go to bed. My body doesn't want to do anything. It's so exhausted. But we will play some poker. And we will run deep. Or at least try to run deep. Red dollars is a decent looking player. But we don't have any tags or notes on him. So we'll see as the game progresses if we can make some notes on him. Dot dot says, good luck, bro. Thank you. Welcome to the stream, dot dot. And good luck to you also if you're playing this event. We'll also be playing the 931, which starts at obviously 931. I just said we're going to be playing the 931. Obviously, it's going to start at 9:30, right? Yeah. Dinesh Singh. Dinesh bhai, welcome to the stream. Says, hello bhai, kaise ho? Badhiya yaar. Thoda thaka hua hu. My body is gone to the dogs. My body has been drained of all the electrolytes needed for to function. Because we went all out partying since last 2 days. Kal bhi pura din main ghoom raha tha Goa mein itni garmi mein. Usse pehle ke din bhi main bahut ghooma Goa mein. Garmi mein. और बहुत कॉकटेल्स पिए मैंने, विच इज़ इस एज में थोड़ा संभल के पीना पड़ेगा. वी हैव नो ऑप्शन बट टू लुक एट द फ्लॉप विथ सेवन डूस. या यू कैन टेक इट डाउन सर, आई हैव सेवन डूस, आई कांट डू एनीथिंग विद दैट. I'm chewing on a Digeen tablet and we have some chocolates, some. So I'm in the mood where I just wanna chill with you guys today. Deep run hota hai to hota hai. Ar yaar, main jungli poker pe ek aur ye aaya tha yaar, 100% TDS refund ka kuch offer hai guys, dekh lo. For someone who plays cash, if you're someone who plays cash, then I just saw today on Jungle Poker there's an offer of, where 100% of your TDS would be refunded 3 times up to a certain amount, obviously. 100 big blind ghusa diya bhai ne, bhai bol raha hai bhai teen ke upar main 100 dal deta hu. Teen ke upar main 100 dal deta hu, matlab starts to okay, iske par 100 kyu dal raha hai bhai. Notes banane padenge isme. Sayat says literage will be over by 12:30. I know, right? It's gonna be a long one, I guess. How long is the literage? Oh, holy shit, 3 hours 50 minutes. So 9 o'clock. Yeah, 12:30, man, you're right. It's gonna go on till 12:30. I mean, if I run deep in any of these events, I'll be okay, I guess. My body would be okay to be awake till then. But if we don't run deep, we get suck outs, then it's gonna be a hard stream. Hopefully, we don't get suck outs or bad beats tonight. Hopefully, we run like God. Hey, dekho, limps, I don't get this. Guy looks like a decent player, but then I guess people just adopt this strategy where if somebody else is limping a lot, you also have to start limping. I don't know. Happy Hunter in the house says, all the best, Jay. Thanks a lot, sir. Welcome to the stream. And good luck to you also. अरे आज क्रिकेट का क्या चल रहा था यार. व्हेन आई वाज वाचिंग रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव खेल रहे थे, आई वाज लाइक रोहित शर्मा का बैटिंग देखना पड़ेगा यार. पिछले मैच में सेंचुरी मारा भाई ने. अभी क्या चल रहा है. ओ रोहन कान सेज, अच्छा 2 ही विकेट गए. अच्छा रोहित आउट हो गया. 50 तो मारा क्या. नहीं, 36 पे आउट हो गया. इंटरेस्टिंग गाइज. आज मैं थोड़ा नहीं, मैं अपना स्ट्रैटेजी नहीं बोलूँगा. समबडी वुड बी वॉचिंग. रोहन सेज, ब्रो मैं पिछले 2 दिन लगातार 2 टूर्नामेंट में सेकेंड आया, दोनों में हेडसअप में हक दिया, कोई टिप्स प्लीज. भाई हेडसअप तो यार मुझे भी उतना नहीं आता क्योंकि मैं उतना पहुँचा नहीं हूँ हेडसअप ज़्यादा. बट आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी हेडसअप की. बाउंटी टूर्नामेंट्स है तो हेडसअप के तो आपको मास्टर करना ही पड़ेगा. तो सर्च कर लो ना यूट्यूब में या ग्रिप्स पोकर पे
या रेज योर एज पे कहीं पे हेडसअप कैसे खेलते हैं। अरे ये देखो सो बिग ब्लाइंड स्नैप जैम क्या चल रहा है ये डीप स्टैक पोकर में। तो हाँ आपको थोड़ी पढ़ाई करनी पड़ेगी हेडसअप की, स्ट्रैटेजीज अलग होंगे और उस वक्त में पे डिफरेंस अगर बाउंटी है या नॉन बाउंटी है उधर भी सब ICM प्रेशर एंड ऑल ऑफ दैट। तो या तो आप तो मुझे तो इतना आइडिया नहीं है हेडसअप का। आई गेस मैं एक ही या दो बार पहुंचा हूँ हेडसअप इन अ बिग टूर्नामेंट, दैट इज थर्ड थर्ड में बहुत बार आउट हुआ हूँ मैं। तो या रोहन अगर आप डीप रन कर रहे हो और आप फाइनल टेबल्स पहुंच रहे हो तो हेडसअप की पढ़ाई करनी पड़ेगी। मुझे लगता है आप सर्च करोगे यूट्यूब में या गूगल में, आपको कहाँ से पढ़ना है वो तो समझ आ जाएगा, तो पढ़ लेना। अगर मेरे को कुछ मिलता है तो मैं अगले स्ट्रीम में आपको बता दूंगा सोर्सेस। हेडसअप इज़ वेरी इंपॉर्टेंट मैन स्पेशली इन बाउंटी टूर्नामेंट्स बिकॉज देर इज नो ऑप्शन ऑफ चॉपिंग इन एनी वेज ऑन जंगली देर इज नो ऑप्शन ऑफ चॉपिंग सो इवन इफ इट्स रेगुलर टूर्नामेंट यू हैव टू बी रियली रियली गुड एट हेडसअप। क्योंकि अगर नॉर्मल टूर्नामेंट है तो सबसे ज़्यादा लाइक सोचो तो फर्स्ट प्लेस के लिए होगा, सेकेंड प्लेस के लिए होगा 2 लाख और फर्स्ट प्लेस के लिए होगा 2.5 लाख ऐसा कुछ, या सॉरी 3 लाख, तो 1 लाख का डिफरेंस उधर ही है। तो यू हैव टू बी या वेल वर्स्ड विथ हेड्स अप स्ट्रैटेजीज। हैप्पी इंटरसेस थोड़ा ORS पी लो। अबे यार इसको भरी देना चाहिए ना 100 बिग ब्लाइंड। यार मैं एक बार कुछ स्टील करने की कोशिश, बैकडोर्स तो हैं गाइस, बैकडोर्स तो है, मतलब 5 चाहिए पर 9 नहीं है, स्पेड है पर ये जाने देगा टर्न पे बड़ा बेट कर देगा। या और देखना पड़ेगा है कि नहीं घर पे, आई हैव टू सी बट आई गेस पोकर वुड बी माई। अरे यार ये फिर से लिम्प कर रहा है, 1 लाख हैंड खेला है, इसका VP देख रहे हो कुछ ज़्यादा ही कम नहीं है। या नवीन भाई ब्रेक में देखता हूँ। वॉरिट सेज बॉडी वी आर सो टायर्ड वी आर गोइंग टू बेड राइट। अच्छे ब्रो सेज बजिंगा। शेल्डन कूपर या जय ब्रो सेज नो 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 वी आर नॉट गोइंग टू बेड वी आर गोना बी प्लेइंग सम पोका। अनिर्बन चक्रवर्ती सेज गुड लक जय भाई वेलकम टू द स्ट्रीम अनिर्बन हाउ इज इट गोइंग फॉर यू ब्रदर। या मैन सो माई बॉडी इज लाइक भाई आराम से चद्दर ओढ़ के सो जाओ बट आई एम लाइक नो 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 इतनी जल्दी नहीं, अभी 4 घंटे का लिटरेज खत्म करेंगे शिप करेंगे फिर सोने जाएंगे। तब तक एक कैंडी टैबलेट का खाने के बाद एक कैंडी खाएंगे हम। ये मेरे को आजकल बहुत पसंद आता है कोको कोला का रोला कोला। आई डोंट हैव रेड बुल मैन, आई डोंट ड्रिंक रेड बुल। And I don't drink coffee also, I'm a tea man. I used to drink a lot of coffee, but since a year, year and a half, I've stopped drinking coffee because it wasn't doing wonders for my acidity problem. So I stopped drinking coffee. And Red Bull, though, I've never drank, man. I've never been a fan of energy drinks. Somehow when I wanted to explore those energy drinks, in college or yeah when I was younger, I came across few articles which said these energy drinks are really really not good for you and all of that. But but a person like me who smokes, what do I know about what's good for me? But yeah, and after that I never tried it. I never fell for. Like I've never had an energy drink when I'm feeling very tired or low or nothing. But I think one of these Red Bulls or energy drinks might be really good to cure hangovers because there's probably a lot of sugar in them or caffeine in them, right? Yeah. So somewhere I read even
Gatorade and all of that is really, really good because they have electrolytes and sugar. So they're good for curing hangovers. But I'm not hungover because I woke up at 9 o'clock, did some work, and again slept and woke up at 6. I've had enough sleep. I've eaten nicely today. So I'm not hungover. It's just that, yeah, my body probably is drained out. Psychic motivation says, good luck, my man. Ship it. Thanks a lot, psychic. Hopefully we do, sir. Welcome to the stream. Oh, and this Goa heat, man. The Goa, oh my god, when I was roaming around the entire day yesterday. It just kills you, man, if you're not from this place, if you're not used to this weather. So I went to Amazon. So the place where we stay, the hall doesn't have any cooler or AC, or it's just fan in the hall. And my sofa is a fabric sofa, right? And you can't sit on it. It's so hot. You can't. So I'm like, immediately today I was just looking on Amazon's for some offers to buy an AC or a cooler for the hall. Because if I have to survive another 2-3 months, the hall has to be air conditioned, otherwise it's impossible. 10-5 offsuit is gonna be a fold. It's like you're constantly sweating. You don't even feel like, in this heat, you don't even feel like eating anything spicy and all. So I mean, I guess there's no other option until June, July, when it starts raining. You have to be inside with the fan or AC or cooler on constantly. But I guess people who are used to living in places like Goa or Bombay or Chennai or Mangalore, they wouldn't feel the heat so much. But for me, it's becoming unbearable. Saswata Biswas says, all the best. Thanks a lot, Saswata. Welcome to the stream. Blubber says, good luck, Jay bro. Kar lo dunya mutti mein. Let's go. Try to karenge, sir. Try to karenge. Agar ek do Orleans jeet jaun, to thoda josh mein aa jaunga main. Changing Vibes says, good luck, bro. Welcome to the stream, Changing Vibes. Thank you, sir. देखो आज गिवअवे में बस एक टिकट है. कोई बोल रहा था पिछली बार कि भाई ज़्यादा गिवअवेज मांगो, तो मैं कह रहा था कि भाई जब तक मिल रहा है ले लो, बाद में पता चला मिलेगा भी नहीं. देखो आज दो से एक हो गया है. सो टुडे वी हैव ओनली वन टिकट फॉर टुमारोज PPL 57. या सो यू गॉट अ बी एक्सट्रीमली लकी टू विन दैट टिकट. एंड ऑब्वियसली इफ यू वन बिफोर, I mean, I understand, but we can't do two tickets a month nowadays. We can do only one ticket a month. क्योंकि सबको भी मौका मिलना चाहिए ना. So if you already won a ticket, then probably not put your name in the form. क्योंकि मिलेगा तो नहीं. And today I'm not doing any jugaad. Full screen पे क्या दिखेगा? Yeah, so I'm back on Jungly app. I am back on Jungly app. Okay, it's just us both, yeah. I'm back on Jungly app. I found the solution to the problem. Bhai tu chhodega nahi na. Aur main bhi koshish karna chhodunga nahi jahan pe mujhe pata hai ki mujhe bas check karna hai if I don't hit. But yeah, this guy won't let it go. So no spade, no backdoors, no gut shots, nothing. So yeah. Ace-3 offsuit is gonna be an open. Yeah, I'll open this if everyone folds. No notes. 45,000 hands. Alright. If everyone folds, then I'm gonna be opening this Ace-3 offsuit. And obviously, I'm not gonna be firing more than 2 bullets in either of the tournaments. Today, no matter how many big blinds, so even if I bust the 2 bullets in half an hour, I'm gonna be done. I'm like, alright, let's go, let's recoup.
So my idea was that I'll start grinding poker from today, but then probably tomorrow also I'll take the day off. Saturday से grind start करूँगा. Saturday Sunday grind करेंगे 2 दिन. और if my wife wants to go out this weekend, then probably I'll still again go out, but not drink much. I'll just go out. I'll go out and have some nice food. एक और एडवांटेज है गोवा में रहने का, आपको जो चाहिए वो मिलता है. लाइक एनी क्यूजीन यू वांट, एनी डिश यू वांट, राइट, यू वुड गेट दैट इन गोवा. आपको बस एक गूगल सर्च मारना है, राइट, एंड यू वुड फाइंड द रेस्टोरेंट एंड जस्ट गो. तो प्रॉब्ली आई जस्ट, इफ माई वाइफ वॉन्ट्स टू गो समवेयर देन आई गो वीकेंड में भी. देन आई स्टार्ट ग्राइंडिंग फ्रॉम मंडे. देन मंडे तो कुछ रहेगा नहीं ना, रहेगा ना? मंडे इज एक्चुअली अ गुड डे टू ग्राइंड बिकॉज मेनी ऑफ द रिग्स वुड बी टेकिंग ऑफ, राइट? तो मेरा जुगाड़ तो खत्म हो गया यार. आई एम सो हैप्पी दैट आई डोंट हैव टू. सो आई स्टिल केप्ट माई लैपटॉप हियर एंड आई स्टिल कनेक्टिंग. सो आई जस्ट गॉट द सोल्यूशन लाइक 10 मिनट्स बिफोर द स्ट्रीम स्टार्टेड. सो आई एम सो ग्लैड. और बताओ गाइस, क्या चल रहा है लाइफ में? टूर्नामेंट तो शिप हो नहीं रहे, तो शिप तो करना पड़ेगा. बट आई कांट कंप्लेन यार, आई कांट कंप्लेन. पोकर हैज बीन गुड. कैशेस हो रहे हैं इधर उधर थोड़ा वोड़ा, सो दैट कीप्स यू अफ्लोट, राइट? एटलीस्ट यू आर नॉट लूजिंग मनी इन पोकर. तो या जिंदगी में कंप्लेन नहीं करना है, सॉल्यूशंस निकालने हैं. शिप क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि मैंने इस महीने में कुछ पढ़ाई भी नहीं की, इसीलिए. ओके, ऑलरेडी 67 बिग ब्लाइंड्स हो गए अपने. स्टार्टिंग स्टैक 20,000 है या 25,000 है इधर गाइस? 12 लाख है ना ये, 25,000 है. या अब तो मुझे यार 3 बेट करना ही पड़ेगा. टाइट डूड, टाइट डूड. तो अच्छा है, फोल्ड भी मिल सकता है, पर ये फोल्ड करेगा नहीं करेगा नहीं पता मुझे. पर 3 बेट तो करूँगा, बड़ा वाला करूँगा ताकि फोल्ड मिल सके. शोभित के साथ विल लेट यू नो गाइस. रोहन बताऊँगा. कोई बड़ा इवेंट आ रहा है क्या? कोई बड़ा इवेंट आ रहा है? आई विल डिस्कस एंड लेट यू नो. करते हैं जल्दी जल्दी करते हैं. क्या सोच रहा है भाई, जान दे. ये टॉम डॉन तो 200 बिग ब्लाइंड छोड़ेगा नहीं, सो वी हैव टू फ्लॉप किंग क्वीन या किंग या जैक 10. छोड़ दे मेरे भाई, टॉम डॉन क्या कर रहा है यार. ओके, वी डू हैव किंग ऑफ हार्ट्स. तो अभी इसका 1 बेट तो मुझे कॉल करना पड़ेगा या 1 बिग ब्लाइंड. ओके, व्हाट अ, हाउ डू आई ब्रेक लाइक दैट? यार मुझे ना ऑल इन जाने में भी डर लगता है कि साला स्नैप कॉल कर देगा अपना 7 या जैक के साथ, तो मुश्किल हो जाएगा. चलो ठीक है, ज़्यादा तो हारा नहीं. 3 बेट तो करना था किंग क्वीन को, उसके बाद तो सिर्फ 2 ही बिग ब्लाइंड हारे हम, ज़्यादा तो हारे नहीं है. ओके, सो टॉम डॉन इज गोना बी द कॉलिंग स्टेशन हियर व्हिच विल मेक यूज ऑफ. Because when this guy comes in, I can call with marginal hands like king 9 suited. क्योंकि अगर लगेगा तो वो पेमेंट देगा ही. विपुल वेलकम टू द स्ट्रीम, सेज गुड लक गुड लक. अभिषेक गौतम वेलकम टू द स्ट्रीम, सेज गुड लक भाई जी. थैंक यू सर, थैंक यू विपुल. ऐसा फ्लॉप पिछली बार क्यों नहीं आ सकता था? नहीं नहीं, पर उसके पास पॉकेट 3s थे ना, थैंक गॉड ऐसा फ्लॉप नहीं है. Thank God. Okay, we need a 10. 10. Wow. Ace King check karega kya ye? Kar sakta hai na? This guy is a tight dude. Huh? Ace King check kar sakta hai ye. This guy is a fishy kind of tight. Look at this. 7-3. This is too tight for one
For 10,000 hands, this is like fishy tight. So now this guy can have two pairs. I don't think he has ace king ever, right? So I have to raise here, right? Because if he has two pairs and I'm unblocking all the spades, right? And this guy doesn't like to fold. So, okay. Just when I say he doesn't like to fold, he folds. Ooh, pocket tens. Come on, Tom Don. You want to go? Now he doesn't want to go. Interesting. Kader says, good luck, good luck. Thanks a lot, Kader. Welcome to the stream. 9:30 we will register the second register. We will play from starting today. बड़ा बड़ा स्टैक लेके बाउंटी लेने की कोशिश करेंगे. अभी से लोग टैंक कर रहे हैं क्या इधर? हेलो मिस्टर बीस्ट, गुड लक गुड लक. सेज लॉट ऑफ स्पेड्स, वेलकम टू द स्ट्रीम सर, एंड गुड लक टू यू ऑल्सो राहुल भाई. अगर आप खेल रहे हो आज, good luck sir and thank you. Okay, so we're not getting much action, but that's okay. I'm gonna be like probably more aggressive tonight, kyunki aaj to I'm gonna be in the mood of ya to aar ya par. Ya to sala itna stack banao ki final table mein top 3 to confirm ho jaye, nahi to jaldi stream khatam karo. Ya udhar ka na इधर का नहीं, क्या बोलते हैं उसको, ना आर या पार, वही सही है. जय फेरो एंड हिंदी, जय फेरो एंड हिंदी. यार मूवी देखनी है मुझे, कोई तो थिएटर में. ओ 120 बिग ब्लाइंड भाई, इसके लिए तो रेड टैग देना पड़ेगा यार. तुम कोई भी हो, कितने भी अच्छे प्लेयर हो, जब कोई भी 120 बिग ब्लाइंड जैम करता है एक लिम के ऊपर, need exam fight with Mukesh says I'm playing this tournament, good luck sir, and I do have you tagged, so yeah. Okay, milte hain final table pe. Yes sir, let's go, milte hain final table pe. Welcome and good luck Mukesh bhai. Us din kya hua Sunday special mein, kaun se place pe finish kiya aap? Aap deep run kar rahe the na. मतलब एक और बेट कॉल करूँगा, रेस तो करूँगा नहीं, स्पेड हो ही सकता है बिकॉज आई डोंट हैव अ स्पेड. हाफ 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 10 क्वीन भी हो सकता है ना. ओके सेफ रिवर, चेक बैक करता है. ओके सो दैट्स अ गुड नोट टू हैव. वो ट्राई करता है टर्न तक, फिर रिवर पे अगर उसका नहीं लगा तो चेक बैक करता है. Dark Knight, welcome to the stream, says good luck, thank you brother. Om Sagar says bro cash games, pehle din jeeta tha aur dusre din hara tha, scam hai ya gameplay galat hai, kuch batao. Bhai scam to nahi hai, dekho maine cash games mein earlier when it was Poker Stars maine 3 million hands dale hue hain, aur ऐसा जाता है दिन की आप हफ्ते, ऐसा जाता है हफ्ते जहाँ पे आप हफ्ते में चार दिन हारते हो, है ना. फिर ऐसा भी जाता है कि आप हफ्ते में चार दिन जीते भी हो कंटिन्यूस. एक दिन जीतना एक दिन हारना तो वेरी नॉर्मल, इट्स वेरी वेरी नॉर्मल. तो स्कैम तो नहीं है भाई, काफ़ी नॉर्मल है. ओम सागर आप खेलो, आप 2-3 महीना खेलो, और अगर आप अच्छे प्लेयर हो तो आप ज़्यादा जीतोगे, आपके जीतने के दिन ज़्यादा होंगे हारने के दिन से, जब आप वॉल्यूम डालोगे. किंग इज़ गुड फॉर मी, बट नाउ इफ दिस गाइज लिम्ड एंड कॉल्ड, ही प्रॉब्ली हैज़ अ किंग एंड इज़ गोना लीड, विच इज़ अगेन आई डोंट गेट दिस राइट, बस किंग इज़ गुड फॉर मी. सो लिम्ड कॉल्ड तो टैग तो बनता है. I saw a post that PokerStars had to pay some 400k to someone for their losses because poker was banned in their country.
Yeah, so PokerStars, so obviously, see, that's why I trust Junglee so much, is because it's owned by the same company which owns PokerStars. And for the longest time, I had kept a lot of money on PokerStars. Not once was I worried that what will happen to my money. I probably didn't play poker for months sometimes, but the money was still there. I had kept it. I had never once opened and checked. And I was always sure that if there is a scammer playing on PokerStars, and if he's ever found out, then PokerStars would obviously refund my money. So I know, so that's why, yeah, obviously PokerStars would do that if there has been a mistake from their side, and something like this happens, then obviously PokerStars would compensate, right? So, and I believe the same policies and the same ideologies would be behind Jungly Poker also, right? Because they're owned by the same parent company. So that's why even now I don't withdraw that often from Jungly. Once in a while I do withdraw, but I keep and I don't even check my money that's there or not, because I'm pretty sure that if something happens, they will give it back, right? Otherwise it's gonna be safe for sure. But if something like that happens, my money is my, I mean, nothing's gonna happen to my funds. It's gonna come back to me. ये गाना भी मस्त बज रहा है गाइस, मेरे को सुला देगा ये गाना। मैं मस्त कैंडी खाते खाते पोकर खेल रहा हूँ, आपसे बात कर रहा हूँ। मस्त यार लाइफ, पिछले 2 दिन मैंने पार्टी की, आज चिल। टच वुड, लाइफ इज गुड, आई एम डूइंग व्हाट आई लव। बस यार लाइफ में एक ही चीज़ चाहिए, RCB जीत जाए IPL एक बार, फिर लाइफ विल बी परफेक्ट। और मैं थोड़ा वेट लॉस कर लूँ, थोड़े 6 पैक 8 पैक बना लूँ। अभी होगा क्या गाइस, कोई हेल्थ इंथुजियस्ट है क्या यहाँ पे चैट में या पोकर प्लेयर्स? अभी होगा? आई थिंक आई एम 35 ईयर्स ओल्ड, तो अभी मैं कर सकता हूँ क्या? अगर मैं कभी भी लाइफ में जिम नहीं किया तो ऑब्वियसली मसल मेमोरी एंड ऑल ऑफ दैट इज नॉट देयर। आई हैव टू स्टार्ट अफ्रेश फ्रॉम स्क्रैच। क्या अभी मैं उठ के ऐसा एथलीट वाला बॉडी बना सकता है क्या, 6 पैक? मुझे ऐसा बॉडी बिल्डर वाला बॉडी नहीं चाहिए, मुझे एथलीट वाला बॉडी चाहिए, लाइक लीन बट विथ लाइक नो फैट। एंड हो सकता है क्या अभी स्टार्टिंग से? होगा भी तो भी 2 साल 3 साल लगेंगे ऑफ लाइक एक्सट्रीम डाइट, बीइंग वेरी वेरी स्ट्रिक्ट विथ व्हाट यू ईट, व्हाट यू पुट इनसाइड योर बॉडी, वर्किंग रियली रियली हार्ड। माय गॉड, उसके बारे में सोचने से डर लगता है। मतलब आपको रात में भूख लगा, उठ के आप नाचोस खा लिए, ये सब तो बंद ही हो जाएगा ना? आपको रात में भूख लगा, आप उठ के फ्रिज से एक ब्राउनी निकाल के खा लिए, ये सब करेंगे तो कभी भी 6 पैक नहीं होगा। क्या करेगा टॉम डॉन, आ जा, कॉल तो करेगा ही तू। अब तो देख भाई, एस भी मेरे पास है और मेरे हैंड के लिए भी ये फ्लॉप अच्छा है, तो तू बस आते रहे, कॉल करते रहे, मुझे बस डायमंड लगाना है। गाइज ये फोल्ड तो करेगा नहीं, कर सकता है क्या? ये फोल्ड कर सकता है क्या, लगता है आपको? चलो अच्छा है, आई वॉज थिंकिंग ऑफ चेकिंग, बट देन आई थॉट ये फ्लॉप है तो कुछ भी कॉल करेगा ही, 5 भी कॉल करेगा, पर टर्न पे छोड़ देगा ना उसको। आई मीन चेक तो करना बनता है कि छोड़ेगा कि नहीं। नाइन फोर सूटेड यार ज्यादा हो जाएगा है ना? ना, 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 ये देखो 60 बिग ब्लाइंड यार,
मतलब टैग तो बनता है फिर, सार्डविक ब्लैंक को ही घुसा रहा है ओपन जैम। ऑल आ गया टेंस के साथ, पर भाई ने ट्रिप्स लगा लिए, अब तो हार ही नहीं सकते भाई। वाओ कॉर्ड्स लगा लिया भाई ने, 15 नंबर पर आउट हुआ 17 के बाउंटी, और 15 नंबर को प्राइस क्या मिला, बाउंटी 17,000 की बाउंटी ले लिया आपने, नाइस नाइस नाइस। अब देखो इसको भी रेड टैग दिया था, अब ये टिल्ट होके जैम कर रहा है पूरा भाई। एस क्वीन वर्सेस 10 फ्लिप ही होता है, फ्लिप तुम कभी हारोगे कभी जीतोगे, उसमें टिल्ट होके अगला हैंड आप जैम कर रहे हो। ओके स्मॉल ब्लाइंड से मुझे कॉल करने का तो काफ़ी मन कर रहा है, बट इट्स ऑलवेज बेटर टू कॉल योर एस फाइव एस फोर एस थ्रीज राइट इंस्टेड ऑफ एस सिक्स। तो आई एम गोना लेट दिस गो। सैम शेट्टी सेज यो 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 वेलकम टू द स्ट्रीम सैम, वेलकम सर, व्हाट्स हैपनिंग, व्हाट इज हैपनिंग इन अ बेंगलुरु, हाउ इज द वाटर क्राइसिस, डू यू हैव वाटर, डू यू हैव ड्रिंकिंग वाटर, बेदिंग वाटर, chilling water. I heard that tanker prices have gone up like crazy, they've gone through the roof. I heard one water tanker is costing 3,000-3,500 rupees in Bangalore now. Guys it's coming, main keh raha hu, ye jo bhi prediction ye sab kiya tha na in logon ne ki ozone layer deplete ho raha hai, wo ho raha hai, ye ho raha hai, apna humne earth ko itna barbaad kar diya hai ki अगले 10 साल में पानी नहीं मिलेगा, अगले 20 साल में आपको लैंड नहीं मिलेगा, अच्छा एयर नहीं मिलेगा, ये सब होने वाला हो रहा है एक्चुअली। एयर तो देखो यार, अब आप दिल्ली जाओगे, पंजाब जाओगे, हरियाणा जाओगे, एयर तो आपको पता ही है क्या सीन है राइट। आप चाइना में शंघाई जाओगे, आप कोई भी बड़े शहर चले जाओ आपको पता ही है, टोक्यो जाओगे या न्यूयॉर्क जाओगे आपको पता ही है एयर कितना ख़राब है ना। अब पानी का भी देख लो, बैंगलोर में ऑलरेडी इट्स देयर, इट्स लाइक क्राइसिस, इट्स नो मोर अ प्रॉब्लम, इट्स अ क्राइसिस एक्चुअली, आप समझ रहे हो। लाइक मैंने तो इतना मेरे दोस्तों से सुना है कि उनके अपार्टमेंट में बोर वेल्स हैव ड्राइड अप, तो एक पूरा अपार्टमेंट में दो तीन बोर वेल्स होते हैं ना, तो दे आर जस्ट मैनेजिंग विथ वन बिकॉज द अदर वन हैज ड्राइड अप और द अदर टू हैव ड्राइड अप। And tankers though have become so expensive now, right? So yeah, it's a crisis. Try early regen that 930 PKO1 works good for me. Yeah. So PKO, I don't mind playing 200 big steep or registering early, because then at least I can go for the bounty. You can, but you need to get a personal trainer. Oh yeah. And I have to follow whatever he says, right? And I have to quit smoking, first of all. Probably if I start doing that, it'll help me, or I'll be motivated to quit smoking, right? And then get it done. Hire a personal trainer, listen to him. First of all, I need a personal trainer whom I can trust, right? Because I want to be sure that whatever he says, I can follow blindly. I don't have to come back and do my own research or again cross-check everything he says, right? Yeah, so 7s versus ace jack, again a flip, and will this guy lose? No, he has no chips left. I thought he was gonna lose his mind and again jam the next hand, but he has no chips left. I can be opening this, right? Or should I be opening? Yeah, of course, if it was ace deuce, I would be, right? So let's go. Yeah, I'm gonna be opening this. I will. Come on, Tom. Let it go, sir. Pintu Palia, welcome to the stream. Bye, Boulder. Good luck, sir. Thank you, Pintu. Aapko bhi good luck. Sayed says, I did gym for like 6 years. For 35 years, what do you mean? Everyone can just need a lot of hard work for the first timers.
That's what I was like. Usually, if you are going to the gym or you're going to be lifting weights or you're going to be doing hardcore gym activities, then it's better you start early, right? In your 20s or early 20s rather than mid 30s. That's what I meant, 35. Alright, guys. So, Sam, I'm going to come back and read that message. Salt Cleanse, welcome, welcome. I'm going to be taking this break and be back, guys. Give me 5 minutes.
So many messages. Let me quickly drink some water. Then I'll get to those messages. Devinder, Devinder bhai, welcome, welcome. Kaafi dino baad. Kaise ho? अभी गोवा में पानी भी थर्मस में डाल के रखना पड़ता है गाइस, क्योंकि ठंडा पानी अब फ्रिज से निकालोगे तो आधे घंटे में वो रूम टेम्परेचर का हो जाता है। इनफैक्ट आधे घंटे भी नहीं लगते, 15-20 मिनट में वो रूम टेम्परेचर का हो जाता है। गोवा इज नॉट फॉर बिगिनर्स। Okay, let me quickly register, or should I? Okay, let me read the messages and then I'll register for the next one. Yeah, my friend was 5'9", 92 kgs with a trainer and discipline. He reduced to 68 to 70 kgs with 9%. Oh my god, 9% body fat. That's the dream, right? But the question is, adella beka? Beku sir, beku. Adella beku. So once you hit your 30s, right? Once you're in your 30s, you realize health is... health is everything. Wealth will come, wealth will go. Right? But if you don't have health, yep. So usually you ruin your body. You go out, you party a lot, you don't exercise in your 20s. But as soon as you hit your 30s, I think it's time to repair your body. And yeah, I'm in that stage where I seriously, like, I get serious thoughts about doing all this, which I never got in my 20s. मेरा जीजी हो गया है 12 वाले में, एस किंग वर्सेस एसेस। आर डैम, आई डिडंट रियली गो ऑल इन प्री फ्लॉप अगेंस्ट सम थ्री बेटर, बट वाज टिल्टेड फ्रॉम लास्ट। आई मीन एस किंग यू गॉट टू गो इन टूर्नामेंट्स एट लीस्ट, बिकॉज यू आर ब्लॉकिंग एसेस एंड किंग्स एंड यू हैव टू एस किंग एज सॉल्टलैंड सेज नीड्स ऑल द फाइव कार्ड्स टू रियलाइज इट्स इक्विटी। सो या यू गॉट टू गो, जस्ट हार्ड लक। समटाइम्स यू जस्ट नो दैट योर ओपोनेंट हैज एसेस, बट फक, हाउ कैन यू फोल्ड एस किंग सूटेड? एब्सोल्युटली यू कांट। So you just accept that it was a cooler and move on. 12 2K pocket is crack. Oh, अरे दो बार pocket, हाँ? अच्छा, pocket aces भी crack हो गया. Hard luck brother, Mukesh bhai. Needless is bro, last stream की giveaway की ticket नहीं मिली. Oh yeah, even Zariel had messaged me today. You didn't. Bro, yeah, if you don't get tickets or it doesn't get created, then just text me. Follow me on Instagram, it's jfr_poker, and text me there. I usually look at that. You don't have to wait till I stream the next time, right? You could have just told me on Monday and I would have followed it up on Tuesday. Zariel also messaged me yesterday or today, I guess. And yeah, I have contacted them. They said they'll get back to me tomorrow. So I'll let you know. Follow me on Instagram and let me know the next day itself if you don't get the tickets or the day after. Davinder, badhiya bhai, aapka kya haal chal raha hai? Welcome, welcome sir. Water, no issues, I stay in a gated society, so it all goes in my maintenance, nothing to be paid extra so far. Yeah, so far. I'm pretty sure if this continues, then they will start charging you extra. But it's crazy hot, I never expected Bangalore to be, yeah man. I've heard Bangalore has become, yeah, crazy hot. मिडिल ईस्ट में बारिश हो गई है, कल अब गोवा में स्नोफॉल होगा। वो तो आई डोंट नो, लाइक या समबडी वाज सेइंग हियर राइट कि आई एम जस्ट गोना कॉल दिस बिकॉज देयर इज अ लिंपर, यू नेवर नो इफ दिस गाइस गोना जैम 100 बीबीज नाउ एंड ऑन दिस फ्लॉप आई कैन चेक। कल गोवा में स्नोफॉल होगा, पर वो दुबई में जो बारिश हो रही है, आई थिंक दैट्स लाइक प्रॉब्ली क्लाउड सीडिंग, व्हाट इज इट कॉल्ड, समबडी हैड रिटन हियर नो that gone wrong or something. But if it's like naturally, if it's happening, then that's crazy. Kaliyug aa gaya hai, lagta hai bas duniya khatam hi hone wali hai. Sahi mein bro, humne to iska khayal hi nahi rakha na is duniya ka. Humne like we've exploited all our resources so badly, right, without any care for future generations. I think so, in my honest opinion, it's we can survive here for another 100 years or 60-70 years. आई थिंक अपने बच्चों के जनरेशन को, लाइक इफ मेरे ग्रैंड चाइल्ड के जनरेशन को बहुत मुश्किल होने वाला है, राइट? उनको काफ़ी तकलीफें झेलने पड़ेंगी। मोहित, वेलकम टू द स्ट्रीम, सेज गुड लक भाई, थैंक्स अ लॉट मोहित, वेलकम।
दुबई में बारिश आया इतना पहले कभी नहीं आया. आई नो, बट आई थिंक दे ट्राइड डूइंग समथिंग लाइक क्लाउड सीडिंग और समथिंग लाइक दैट विच वेंट रॉन्ग. बट आई डोंट नो, अ लॉट ऑफ बोवेल्स हैव ड्राइड अप. देर वॉज दिस रिपोर्ट इन 2019 विच सेड बैंगलोर इज गोइंग टू हैव अ वाटर क्राइसिस बाई 2025, बट इट्स हिट अर्ली एंड ऑल्सो लुक्स लाइक मॉनसून इज गोइंग टू टेक अ वाइल. हाउ या 2025, सो इट हैज कम इन 2024 ओनली. डैम मैन, डैम. आई मीन इफ यू गोना डेवलप अ सिटी, बैंगलोर एट वन पॉइंट, आई डोंट नो इफ इट स्टिल इज, एट वन पॉइंट द बाउंड्रीज ऑफ बैंगलोर वेर गोइंग बाई वेर ग्रोइंग बाई 2-3 किलोमीटर्स एवरी डे, राइट? सो बैंगलोर वॉज ग्रोइंग 2-3 किलोमीटर्स एवरी सिंगल डे. आई मीन वॉट आर यू गोना डू? कम ऑन, यू कैन डू दैट टू अ सिटी, यू कैन डू दैट टू, दिस इज नॉट सस्टेनेबल इफ यू गोना डू दैट, राइट? So obviously now, yeah, we are gonna face the consequences. Anurag Singh, welcome to the stream. Says good luck, thanks a lot, Anurag. नेचर के साथ खिलवाड़ करोगे तो फिर चीज़ें खराब ही होंगी. या वही तो मैं कह रहा था, एक दिन में 2-3 किलोमीटर आप शहर को बढ़ाओगे तो खिलवाड़ ही कर रहे हैं ना हम नेचर के साथ. इट रेन्स इन दुबई बट दिस वॉज द हाइस्ट इट हैज रेन. ओ या दे से क्लाउड सीडिंग गॉन रॉन्ग बट नो प्रूफ येट. या नो प्रूफ येट. सो इफ इट्स हैपन, if it's a natural occurrence, then we have to be even more scared. Even Saudi is turning green because of cloud seeding. Riyadh hasn't seen a sandstorm in over 2 years. Ooh, because they figured out a way to make it rain at the slightest visibility of clouds. Damn, but they're messing with the nature, right? If Saudi hasn't seen, Riyadh hasn't seen a cloud storm, which is a natural occurrence in those parts of the world, right? Oh my god, yeah, they're fucking it up. Skylord says good luck, welcome to the stream. Buckland says, nah, I party, then I repair every time. Yeah man, I partied a lot. I drank a lot of cocktails. I was out in the hot sun yesterday and day before with friends. And yeah, today my body is like, oh my god. Today my body is like, brother, you need some rest. But I'm like, let's play some poker and then we'll take rest. I know, right? I just turned 30 and so far I've lived quite recklessly, and now I have vitamin D, yeah, same here, B12 deficiency, and now I'm supposed to eat sprouts and shiz with 5 different tablets, yeah. Welcome, welcome, welcome to the club, Sam, welcome to 30s. Time to repair. Back to grinding online, now following diet too, let's go. Salt cleanse has finally decided party time is over. Oh my god. Your party, your break went on for too long this time, Sol, huh? It went on for too long until the next crash party week long session. Until the next crash party week long session. Oh, you're gonna again. So you're saying you're gonna be grinding for this entire week and then partying again, or you're gonna be like having a week long party sometime soon? Man, you have some stamina, bro. I'm so like, 2 days is enough for me. I'm gone. In 2 days, I'm gone. Alright, let me register for the second tournament also. Quickly. Registration done. Where is the... Oh my god, what happened? Huh? Oh, it starts at 9:40. Why? They moved up the timing or what? It was supposed to start at 9:30. Oh, so tournament is starting in 33 seconds. Alright, alright. I'm like, where is the table? Why can't I see the table? I got it. So yeah, I'm getting an option of unregister also. So in another 19 seconds, that table will open up. Good luck with the grind, Solkrans. Good luck with the grind, sir. Man. Yeah. Vitamin D and B12 deficiency. Yes, sir. Welcome to the club. Okay, join the table. Yes, please. Give me my table. There we go. We got the second table. Yeah, let's put our second table up, which is gonna be here, and hopefully it just shows up. Please. Thursday Thunder. There we go. Perfect.
So Thursday Thunder showed up. We're going to be playing with 200 big blinds, and Sehaj is on our table. Let's go. Let's take Sehaj's bounty. Sehaj, give us your bounty, sir. Give us your bounty, Sehaj. Why was this postponed, though? I don't know. Game will start in one. Game will start in 12 seconds again. Why is this getting postponed? I don't get this. There are no people or what? Interesting. Alright, it started guys. It started. 7-9, we're not gonna be playing. Perfect. There is a Xeno. Sage in the house. Bro, ab Goa mein live khelne jaate ho. Are gaya tha yaar. starting mein gaya tha. February mein bahut gaya. बहुत मतलब एक 10-11 बार गया हूँ और एट द एंड ऑफ इट आई वाज ब्रेकिंग इवन और थोड़ा एक 20-30,000 प्रॉफिट में था, ज़्यादा कुछ नहीं, एक बाइन प्रॉफिट में था. आई वाज प्लेइंग 100-220K बाइन, राइट. फिर उसके बाद यार मैं रहता हूँ पणजी से 45 किलोमीटर्स दूर, तो यार वो बार बार जाने का मन नहीं होता यार. 45 मिनट्स चला के जाओ, फिर रात में देर रात तक खेलो, सुबह 3-4 बजे 5 बजे अकेला ड्राइव करते हो वहाँ से, तो आई गॉट बोर्ड. एंड वैसे भी मार्च में आई स्टार्ट ग्राइंडिंग ऑनलाइन ना, पूरा मार्च मैंने ग्राइंड किया. जंगली पे दिना दिंदा उस वो था उस उसको ग्राइंड किया, फिर दूसरे साइड पे भी एक सीरीज चल रहा था वो ग्राइंड किया. तो अभी अप्रैल आ गया, अप्रैल में मुझे अभी पोकर खेलने का, मुझे लाइक आफ्टर द मार्च ग्राइंड इन अप्रैल आई वांट टू जस्ट टेक इट स्लो. आई जस्ट वांट टू प्ले व्हेन आई हैव अ स्ट्रीम और जस्ट जिस दिन मूड हुआ उस दिन खेलो. तो मई से जाने लगूंगा. Sayat says, don't see my hands played. Now, so if you bring it up, then I have to. 1,58,000 hands. Let's go, brother. Now that's putting some volume. Let's go. And you're winning also decently. Let's go. You gotta reduce this VPIP though. You gotta reduce this VPIP. You're playing a lot of hands. Don't have to play so many hands, sir. Queen 3 suited. I'm gonna be defending against Tom Don. I'm just gonna check. There's no need to raise someone who's not gonna be folding much. We're just hoping for a jack or a heart. A jack is nice. I like a jack. I have to go pot size here. I have to go big. Yeah. We take it down. Okay. Jack deuce, I'm not gonna be playing. I mean, even if it folds to me, I'm not gonna be I'm not gonna be investing another 0.5 big blinds with jack deuce. Here we have ace 9 offsuit. When Sehaj comes in, should I be defending this? Okay. 9-9-9-9. Ace of hearts, let's go. Come on, bounties. Come on, give me a heart on the turn only. You know, just make it easier. Check, man. Check. Just check. Don't bet, sir. Or bet small. Okay. Yeah, so it's never going to come on the turn. So we don't have to build the pot unnecessarily when there are three other players involved. Okay. See, that's why you don't build the pot. So we brick completely. And I'm pretty sure one of them is going to show a queen, which would have checked twice. Sorry, I got it wrong. King 5 suited, opening from there. That's quite interesting. Rinkua Baba. Quite interesting. I got that completely wrong. But then, probably I could have made a 5 fold, right? Yeah. So these two completely missed it. Completely missed it. Na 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 na. Guys, if you haven't hit the like button, then please do hit the like button. Really, really helps the stream out. So this guy is shoving 32 big blinds. Okay, now these are decent stats. In 15,000 hands, he's won 10 lakhs also. So this dude, I can tag as a decent player right now. But why is he shoving 32 big blinds? I mean, it's okay. It's not as bad as shoving 100 or 50 big blinds, right?
Ari 2 is still okay. But if you can get to see his cards, then we'll get to know how he plays. Yeah, I limped from small. I know this guy's ISOing for a... And this guy jams, okay. Let's go. Are you gonna fold now? After putting in 11 big blinds? Suyog, welcome to the stream, says, good luck, bro. Thanks a lot, Suyog. Welcome, welcome. Yep, okay, there we go. Tens versus Ace King, classic flip. Will tens hold? It's holding. Will it hold on the river? Yes, it does. There is the first elimination and first bounty. What was he thinking so much with Ace King? Why was he thinking so much? Standard, pretty standard. Pretty, pretty, pretty standard. So this is Thursday Thunder. And this is... So guys, I was going through Jungly app and I saw, if you're a cash games player, don't forget to check out 100% TDS refund. There's an offer going on like that. And obviously there's a... For cash game players, I don't know how many of you are playing this. There is some... till the IPL goes on, there is an offer where if you have to play every day and generate some rake, and for every 10 rupees in rake you generate, you get a point or something. And then the top prize is a car, Kia Seltos. The second prize is a bike. Third prize is a very expensive cell phone, I guess. So that was so tempting. And then I saw the leaderboard and I saw that people had already started grinding. So if you still play a lot of cash every day, then it's better to start playing, man, because that's an interesting offer. Wow, this guy's won a lot in very less time. So we're gonna 3-bet this and obviously not calling off a jam. Leo TV, welcome to the stream, says good luck. Thank you, brother. Welcome to the stream, Leo. Welcome, welcome. Probably I have the wrong playlist today. Probably I have the wrong playlist. Because it's gonna put me to sleep. Pura Jan Goa mein tha this year. Oh nice, when are you coming back, sir? Wapas kab aa rahe ho, Davinder? Agli baar aaoge to let's catch up. Agli baar aap aaoge to bata dena. Live poker ke liye. Haan, abhi bhi mere ko kuch message aaya tha ki Delton Jack mein koi cash game festival aisa kuch chalne wala hai, chal raha hai. So I can start with a check against a good player on this board. But it shouldn't be his range also, but it can't be my range also. But in my range, I have the ace of spades and aces also, right? So let's see how he reacts to this bet. Instead of going small, I'm going to go big. Yeah. So it's basically, it's this board is in none of our ranges, but I have more aces, kings, right? Overpays. So if when I have overpays on that board, which is very, very wet and very, very dangerous, sometimes I don't range bet, right? I go big. So yeah, Davinder bhai, agli baar aaoge to let's catch up. Yeah, live poker ke liye bahut festivals and all of that happens here, man. Abhi thode din pehle I met with Thiam. He had come for Big Daddy ka koi cash festival. Abhi mere ko Rahul had come so many times for Delton Jack, and I just got a message yesterday or day before. Delton Jack mein fir se koi cash festival chal raha hai April ke end mein. So main dekhta hu, tab jaake shayad probably I can try some live cash games agar mood hota hai to. Pop G, welcome to the stream, says good luck, good luck. Welcome. Exam fight with Mukesh says I'm in the top now, thanks for you. Are mere ko kyun thank you bhai, kya ho gaya? ये देखो अपने दोस्त मुकेश भाई टॉप प्लेस पे चल रहे हैं. अरे इतना कैसे कमा लिया मुकेश भाई, इतने सारे स्टैक्स. क्या ये 200 बिग ब्लाइंड कैसे मिल जाते हैं आपको? हम यहाँ 60 बिग ब्लाइंड मैट किए हुए हैं यार. बट लेट्स गो. अभी देखो मुश्किल काम तो हो गया, अब 3 घंटे स्टैक को मेंटेन करना है आपको, ठीक है?
इसको गंवाने का नहीं, मेंटेन करने का। इधर मैं टैंक कर रहा है ताकि और लोग आ जाए, नहीं तो मेरे को 2-3 बार बिग ब्लाइंड मिल जाएगा। आ जाओ आ जाओ, सब लोग आ जाओ, फटाफट आ जाओ। ऑलराइट, आराम से लीन बैक होके चिल करके ग्राइंड करते हैं। वी हैव 9-3 ऑन द अदर टेबल व्हिच वी फोल्ड। कितना स्टैक है अपने पास? स्टार्टिंग स्टैक ही है, तो अभी हम रीबाय करेंगे तो भी 60 बिग ब्लाइंड्स मिल रहा है हमें। अंजन घोष, वेलकम टू द स्ट्रीम, सेज गुड लक। थैंक यू ब्रदर, वेलकम टू द स्ट्रीम। गाने, ये गाने मुझे सुला देंगे। जैक फॉर ऑफ सूट, मतलब डिफेंड तो कर लूँगा। इफ़ आई कवर, आई डोंट कवर हिम, तो इसको भी कवर, इसको तो कवर करता हूँ मैं, बट जैक फोर ऑफ सूट फोल्ड कर देंगे ना। अब तो 3 बेट भी आ गया। अपनी रैंक चल रही है 56th इन द बिग वन, विच आउट ऑफ 118 पीपल, विच इज ओके। एवरेज स्टैक दिखता है क्या कहीं पे? यहाँ पे टोटल प्राइज, फर्स्ट प्राइज नहीं दिखता ना। ऑलराइट, दैट्स फाइन, ओके ओके। प्रेम जोशी, पोको 10, वेलकम टू द स्ट्रीम, सेज इस क्वीन से ले गया पूरा का पूरा पैसा ले गया। इस भाई के पास 500 बिग ब्लाइंड हो गया, होली। यहाँ पे यार मेरे पास एस ड्यूस है जो मैं एक बिग ब्लाइंड और नहीं डाल रहा हूँ, सॉरी 8 ड्यूस है, एस ड्यूस नहीं, 8 ड्यूस था। अभी खेलेंगे। वेलकम टू द स्ट्रीम प्रेम जोशी, थैंक यू। डेविल केमू, वेलकम टू द स्ट्रीम, सर सेज गुड लक, गुड लक जैसा, थैंक यू सर। एंड इज पुट इन 2 मेडल्स ऑल्सो, होपफुली आज दोनों में फर्स्ट प्लेस आ जाए, मज़े मज़े। यार इसको मैंने अच्छा प्लेयर का टैग दिया, पर ये ऐसे कैसे खेल रहा है यार? व्हाई इज ही प्लेइंग लाइक दिस? आई हैव जस्ट गिवन हिम अ गुड प्लेयर टैग। 14 बिग ब्लाइंड का ओपन क्या कर रहा है भाई? इसका टैग तो मैं अभी निकाल रहा हूँ, बाद में देखते हैं, बाद में देखते हैं। किंग 3 ऑफ सूट, ऑब्वियसली आई एम नॉट गोना बी, शुड आई बी? नो, आई एम नॉट गोना बी ओपनिंग दिस फ्रॉम बटन ऑल्सो। किंग 3 सूटेड, वी कैन ओपन। अरे स्कोर क्या हुआ क्रिकेट में? क्रिकेट में स्कोर क्या हुआ? किसी ने सेंचुरी मारी आज? आजकल तो आईपीएल में सेंचुरी मारना हैज बिकम सो ईजी। 192 मारा है, किसने मारा है? 78 मारा सूर्य कुमार यादव ने, और 34 मारा तिलक वर्मा ने, हार्दिक पांड्या ने 10, टीम डेविड ने 14, और रोहित शर्मा ने 36। ओके, लगाना तो लगाना ही तो है। चलो यार इसको हम दे देंगे चैप्टर का टैग, बिकॉज आई थिंक इज फ्रॉम पोकर स्टार्स डेज, अभी भी पोकर स्टार से खेल रहा होगा। एक्शन चाहिए गाइस, एक्शन। यहाँ पे देखो डू 7 आया, कुछ कर नहीं पाएंगे हम डू 7 के साथ। इस भाई के पास कितना स्टैक है? तो 10,000 स्टार्टिंग स्टैक है, इसके पास 30,000 हो गया ऑलरेडी। और इसका लेट रेज कितना दे रहा है? ओ माय गॉड, उसको तो देखने का ही नहीं, बाउंटी लेने का है बस। Okay, so this I'll be opening, but I have to be a bit careful because this dude on the big blind, yeah, probably doesn't like to fold his big blind at least. But there's an open already from a good player, so I'm gonna be folding this. I will be folding that, and there's a call. Ab dekhte hain kaisa khelta hai. Isko maine like I tagged him like a good player and then removed the tag because this guy.
jam 32 big blinds once and then opened again for 14 big blind, which is a bit weird. Range bet on this flop. Yes, is he gonna get two folds? The thing is, how are they doing it? 2.4, that's very interesting, right? Usually we can't, or can we? Settings mein jaake kuch kar sakte hain kya? He gets folds. King 7 offsuit is not gonna be played. King 9 offsuit. Limp karna hai? Nahi na. Khelenge to ISO karke khelenge. Matlab it's a very very bad hand, but then starting hai. Agar lag jaye to bounty bhi mil jayega, cause I cover this dude. Maine cover these two dudes. That's it. Aur isne limp kiya hai. To ek are bhai tu bhi aa gaya. किंग ऑफ स्पेड्स तो है पर एस तो इनकी रेंज में होगा. आई मीन इनके इनके होल्डिंग में होगा. रेंज तो मेरे ही है एस. स्मॉल पेयर को रेज नहीं किया, उसका बेनिफिट मिला 50 के चिप से. थ्री ऑफ अ काइंड बना लिया 6 से. ए के वाले ने एस के साथ डाल दिया ऑल इन. लेट्स गो भाई. ये देखो 3.75 के 5 भी जा रहा है यार. कम ऑन. छोटा बेट. आई वांटेड टू गो स्मॉल बट दिस इज आल्सो फाइन. आई स्टिल हैव गॉन स्मॉल. अभी तो स्पेड ही चाहिए हमें. या नाउ आई लेट दिस गो अगेंस्ट वी बल्ला हु हैव टैग्ड एज क्रेजी. जो यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे आते हैं 3BB क्योंकि 2.4 2.3 ये सब तो नहीं कर सकता, तो 3 कर लेता हूँ. वी गेट कॉल्ड एंड आई थिंक आई कैन बेट दिस अगेन. ही कुड बी कॉलिंग विथ क्वीन जैक, ही कुड बी कॉलिंग विथ एस जैक, ही कुड बी कॉलिंग विथ क्वीन 9, ही कुड बी जस्ट कॉलिंग विथ 10. आई एम गोना गो अगेन. Obviously, if he jams or calls, then we shut down. Otherwise, yeah, we can take it down. Otherwise, we'll take it down. King 5 suited open karna hai? Nahi na, zyada ho jayega. We let it go. Yahan pe V Balla bhai saab ne limp kiya and we have Queen 10 off suit. Kya kiya jayega is Queen 10 off suit ka? कुछ कर सकते हैं क्वीन 10 ऑफ सूट का. ऑब्वियसली आई एम कॉलिंग 3 ऑल्सो. यहाँ पे थोड़ा गैम्बल करेंगे ना स्टार्टिंग में. गैम्बल इन द सेंस वी गोना बी प्लेइंग अ बिट वाइड फॉर द बाउंटीज. अगेन आई कवर दिस डूड. इसने लिम्प करके जैम करना है अभी शायद, इसलिए सोच रहा है. नहीं, कॉल ही करना है. पेयर तो लगा लिया, स्पेड भी नहीं अपने पास. मतलब अभी तो हमें 10 ही चाहिए. We need a 10. Yeah, I'm calling 11 big blinds obviously. But okay, yeah, now though there's too much value, like if we hit a 10. Because I don't have spades, so one of these guys have a flush draw, one of them has an ace. Alright, so let's go. Hopefully there's a 10 on the turn. And hopefully this guy doesn't shove. Wow, this guy also calls. Alright, so now we wasted 14 big blinds and time to let this go. Time to let it go. This guy also checks. So this guy is the one with flush draw. He wants to trap. Do you want to trap, sir? Jungli Jowari. Abhe kisi ke paas bhi spade nahi hai kya? Kya chal raha hai? Wow, kisi ke paas bhi spade nahi hai. Amazing. Alright, here I'm gonna
अच्छा एक बैकडोर फ्लश ड्रॉ. ओके देर इज अ बैकडोर फ्लश ड्रॉ बट किंग इज गुड फॉर हिम बट आई कैन ऑल्सो रिप्रेजेंट अ किंग इफ ही हैज मिस्ड इट देन ही विल बी फोल्डिंग राइट. Yeah. Sad shit. Wow. Ace high. अच्छा गट शॉट था उसके पास. वाह ओके गट शॉट से उसने पॉट साइज बेट कॉल भी किया. इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग नोट टू मेक. तो कर लेते नोट. Poker Pros, welcome to the stream. Says good luck, good luck. Thank you, Poker Pros. Sam Shetty says on the phone you can do 2.4 only. On desktop app it doesn't work. Oh, is it? On the phone I can do 2.4, is it? Even on Jungly? So that's the trick, huh? You gotta play from the phone. That is the trick. I get it. I get it. 10-7 offsuit is gonna be folded. Alright guys, आप ही लोगों को बात करना पड़ेगा आज क्योंकि मेरा बॉडी रिकवर होने में और एक दो दिन लगेगा. तो आज मैं सिर्फ पोकर की बातें करूंगा. बाकी सब बात करना ही जो आपको मुझे प्रोब करना पड़ेगा कुछ भी. व्हाट्स हैपनिंग विद द कैंडिडेट्स मैन आई स्टिल हैवंट चेक्ड बिकॉज़ आई वाज बिजी पार्टिंग टू डेज. या आई वाज सपोज्ड टू चेक ऑन व्हाट्स हैपनिंग इन द कैंडिडेट्स टूर्नामेंट राइट व्हिच आई डिडंट बट आई डिड सी Levi Roseman's video. I mean the starting 10 minutes of it where he was interviewing Vishwanathan Anand, who's probably broadcasting. I don't know, he was in Canada and Gautam just had gone to interview him. So I saw that video. Yahan pe istri tha, humne open nahi kiya. ऑब्वियसली इतने लिम्स के बाद इतने बड़े स्टैक के साथ साथ और एक जैम ही आ गया भाई. ये मज़ा आने वाला है इस टेबल पे गाइस. मे बी एक दो ऐसे ही जैम करके लगा लूँगा अभी. तुम क्या सोचोगे वी बल्ला? क्या सोच रहे हो सर? व्हाट इज दिस गाय थिंकिंग? तुम कॉल करोगे फॉर द बाउंटी? यस ही कॉल्स. Wow, what a flop for sixes. Sixes is still alive. He doesn't get there, but what a flop. So yeah, he called for the bounty. yahan pe kya chahiye? Aces de do ek bar. 10 do suited nahi chahiye tha sir. Aces. अपनी रैंक हो गई है 56. अपना दोस्त अभी भी फर्स्ट प्लेस पे. लेट्स गो. और कौन कौन है? कोई जान पहचान का आदमी? रोहन भाई भी हैं इधर 15 प्लेस पे. What else is happening? What else is happening? Tendus खेल लेना चाहिए था क्या?
काफी रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं हो रहे हम लोग। फ्लॉप देखने के बाद सोच रहे हैं कि खेल लेना चाहिए था क्या। ऐसा तो फिर ये देखो टर्न पे ही फ्लश। ये बंदा उधर भी है ना, अच्छा खासा जीता हुआ है, डिसेंट स्टैट्स भी हैं इसके। ओके सो माय फ्लश इज सेफ बट प्रॉब्ली वन ऑफ दीज गाइज ऑल्सो हैज अ फ्लश ड्रॉ। लुक्स लाइक दिस गाई इट वुड हैव बीन फ्लश और फ्लश देन। और भाई लोग व्हाट एल्स इज हैपनिंग, क्विक बज में देखते हैं पंजाब कुछ कर पाएगा। नहीं 39-4 हो गया, लगता है मुंबई जीतने वाली है मैच। कौन बॉलर पागल हो रहा है, जेराल्ड कोट्ज़ी और बुमराह भाई साहब। तो बुमराह का क्या सीजन चल रहा है यार, क्या बॉलर है यार बुमराह। बुमराह को देख के ना दिल खुश हो जाता है कि भाई इसे कहते हैं बॉलर। जैसे विराट कोहली को कवर ड्राइव, या रोहित शर्मा को बैटिंग, या इवन समटाइम्स उस दैट का या मानस लाबुशेन को बैटिंग करते हुए देख के, इन सब को देख के लगता है ना कि भाई क्या बैट्समैन है। वैसे एक इसको भी देख के लगता है मेरे को कभी कभी, ऐसे यशस्वी जायसवाल को टेस्ट मैचेस में जिस तरह वो खेल, अभी इस पर आईपीएल उसका काफ़ी बुरा चल रहा है ना, पर अभी T20 वर्ल्ड कप में भी जाएगा वो, तो उसको फॉर्म तो ठीक करना पड़ेगा अपना। ड्रॉप कर देंगे उसको बेस्ड ऑन आईपीएल फॉर्म। ऑलराइट वी गोना बी प्लेइंग दिस हैंड, आई थिंक आई विल स्टिक टू 4, नो आई विल स्टिक टू 3 बिग ब्लाइंड्स। Obviously, I don't cover anyone for the bounties, so we're just looking to double up here. We will play for stacks, right? Because yahan pe 10,000 ka starting hai aur apne paas starting stacks se kam hi hai. So we will play for stacks if we do hit something. This was the Queen's guy, right? Ooh, look at that. Goes to showdown also a lot. Oh, we don't have diamonds. Okay. Snap calls it. So I'll let this go on the turn. We'll let this go on the turn. Bhai, kya soch raha hai yaar itna? With it lost, Nepal leading by 0.5 points. Okay, I'm not trying, man. I'm not representing anything. Yeah, मतलब क्या bet कर रहा है? King भी होता तो क्या bet? क्यों bet कर रहा? Why is he betting a king now? He shouldn't be betting a king, right? Or he should be checking like most of it on this. So. अब तो डायमंड आ गया यार। ओह माय गॉड, आई कांट हीरो कॉल आल्सो। अगर ये 6-7 ऐसा कुछ होता तो आई वुड हैव हीरो कॉल्ड विद एस हाई, बट नाउ विद द डायमंड आई कांट हीरो कॉल। ये कुछ तो डायमंड दिखा देगा। कंट्रोल जय कंट्रोल। Gukesh, Hikaru and Fabi tied for second. Oh, so it's gonna be... It's the final stages, is it? How many more matches? So it's gonna be fun. The final few matches. Open 3-bet, can't be 4-bet jamming. Ace 10 suited, that's pretty wide. I think here, Ace-Queen suited is the hand that I would be jamming.
and obviously 10s and above. But ace 10 suited is not that great of a hand when there's an open and a 3-bet. And this guy also jams. This guy can 3-bet and fold. Yeah, ace queen suited, that's what you and I would be doing. Need an ace and an ace only. Doesn't get it. Hard luck. So that usually ace queen suited, I don't know why did he 3-bet though. You can just call and play also. But what do I know? They are the regs. Dinesh Bhatt says 150k chips ho gaye hain sir. सर मैं मुकेश. अच्छा आप दूसरे ए से आए क्या? लेट्स गो लेट्स गो. अरे मैं अब अभी फर्स्ट ही होंगे ना फिर. हाँ देख रहा हूँ मैं. होली शिट 274 बिग ब्लाइंड्स. अब बस बने रहना भाई, मेंटेन करते रहो अपना स्टैक. वही है, आधा काम तो आपने कर ही लिया है. प्रेम जोशी से इस गिव अवे क्या है? प्रेम भाई टेबल के नीचे लिखा है, टेबल के नीचे. यार प्रेम भाई आप हर बार तो बोलता हूँ यार मैं, देखो टेबल के नीचे, अब भूल जाते हो क्या? या आपने पहली बार पूछा है? आपको नहीं पता टेबल के नीचे देखो जो स्क्रॉलिंग टेक्स्ट रहता है ना, गिव अवे का डिटेल्स हमेशा वहाँ पे मिलेगा आपको. कौन सा टिकट का गिव अवे, कितने का गिव अवे, और वो टूर्नामेंट स्टार्ट कब होने वाला है, सब का इन्फॉर्मेशन. अच्छा भाई तू छोड़ेगा नहीं क्या? ये वही बंदा है ना जो अभी इधर साला जैक 9 या 7-9 या ऐसा कुछ. ओ माय गॉड दिस गाय डजंट वांट टू फोल्ड. इस बार हैंड होगा फिर इसके पास. दूसरी बार यार, दो बार बेट किया मैंने. ओके यू वांट टू प्ले लाइक दैट सर. एस फोर ऑफ सूट, सॉरी एस फोर सूटेड. ओके देयर यू गो. मैं सोचा था रिवर पे भी ब्लफ करूं पर मेरे पास ही है रेड ड्रॉ. राइट आई एम ब्लॉकिंग ऑल ऑफ हिज ब्लफ्स. उसके पास ड्रॉ तो हो नहीं सकता, पर उसके पास कुछ भी नहीं था, बस एस हाई था. तो डूड डजंट फोल्ड हिज एस हाई ऑल्सो. उसका फ्लश ड्रॉ खुल गया था क्या टर्न पे? और फ्लॉप पे क्या कॉल कर रहा था? आपको पूरा अपडेट दूंगा सर. थैंक यू. मैं वही सोच रहा था आज कोई आए क्यों नहीं. पाटिल आ गया. पाटिल इज लाइक बाय. इसको रिमूव करो यार. मैं इतने ऑलमोस्ट अभी एक साल हो गया मुझे स्ट्रीमिंग करते हुए. हाँ एक साल तो हो ही गया. मैंने जितने इस महीने में डिलीट किए हैं ना व्यूअर्स को और मैसेजेस को, उतना तो मैंने कभी एक साल में मैंने किसी को भी डिलीट नहीं किया था. पर आजकल बहुत लोग आ रहे हैं ऐसे, और आज तो मेरे को बिल्कुल भी मूड नहीं है टाइम पास करने का. आई हैव नो पेशेंस फॉर नॉनसेंस टुडे. और यहाँ पे देखो, ओ ए सिक्स लगा लिया फ्लश. Ten four is gonna be a fold. कहीं पे भी कुछ भी नहीं हो रहा है गाइज. आज लगता है मेरी बॉडी जो रिक्वेस्ट कर रही थी वो होने वाला है. Probably we'll go to bed, we'll go to sleep soon, because कहीं पे कुछ भी स्पॉट्स मिल नहीं रहे अपने को. कुछ भी स्पॉटा नहीं मिल रहा. हम्म.
Last three, including today's. Huh? What did you want to say, Sam? Last three, including today's. Okay, three matches remaining in candidates. Let's hope Gukesh gets it, man. Let's hope Gukesh makes it. Alright, I'm gonna call this. There's no need to 3-bet here. Problem is, if this guy jams or this guy jams, then depends on what this guy does, and then I'll decide. Okay. Now, if this guy jams, it's gonna be very hard to call it off, even if this guy folds. Ooh, finally we hit a set, and that's a very, very good board with an ace. Wow, why do you check on an ASI board, brother? Why? Why does he check on an ASI board? Okay. I mean, with this stack, he can show 7-8. He has to jam if he has something, no? If he has 7-8, then I can't do anything. Wow, he just calls. Okay, perfect. Now the all-in is set up. Let's hope he has ace, queen, ace, 9. If he has 7-8, then I'm fucked anyways. Right? If he has 7-8, then I'm fucked. Yep, make that call, sir. With your ace, or you did you hit your queen, chasing the flush draw and hitting your queen? I think he's gonna make a fold. Yeah, I think he hit his queen when he was chasing the flush draw. Yahan pe maine king queen open kiya. Kitne log hain? Arey, happy hunter sir, apne table pe de dekho. हैप्पी हंटर सर अपने टेबल पे हैं. नवीन भाई ऑन अ टेबल. आई एम गोना फोल्ड दिस. दोनों हाथ में मोबाइल है सर. एक में स्ट्रीम देख रहा हूँ, दूसरे में खेल रहा हूँ. लेट्स गो दिनेश भाई. इसमें कुछ करते हैं बड़े वाले में. आपका तो सीन सेट है, मुझे अपना सीन सेट करना पड़ेगा अभी, क्योंकि मेरे पास स्टार्टिंग स्टैक से थोड़ा ज़्यादा है. थोड़ा ज़्यादा नहीं, थोड़ा ज़्यादा. ये देखो अपने टेबल पे नवीन भाई आ चुके हैं. अब स्क्वीज ना कर दे बस यहाँ से, बाउंटी का सोच के नहीं किया. थैंक गॉड. ओह, वी हैव अ पेयर एंड द फ्लश ड्रॉ. इंटरेस्टिंग. मैं काफ़ी छोटा जाऊंगा इधर, पर बेट तो करूंगा. बेट तो करेंगे हम, एंड ऑल इन भी कॉल कर ही लेंगे. या ऑब्वियसली आई एम गोना कॉल. ऑब्वियसली आई एम गोना कॉल एंड लेट्स गेट देयर. वी हैव अ पेयर, वी हैव एन ओवर कार्ड एंड द फ्लश ड्रॉ. तो क्वींस के साथ इसने कॉल किया. वाह, क्या ये क्वींस के साथ कोल्ड कॉल किया इसने. नाइस नाइस. इसलिए तो मैंने इसको क्रेजी मार्क किया. बंदा है तो क्रेजी. रुको यार, एक और बुलेट है, रजिस्टर करते हैं. और मैं उसी टेबल पे आ गया. लेट्स गो. वी भल्ले के टेबल पे, वी बल्ले के टेबल पे. दिनेश भाई दो दो फोन लेके बैठे हैं. एक हाथ में स्ट्रीम देख रहे हैं, एक मोबाइल पे खेल रहे हैं. काफी मल्टीटास्किंग कर रहे हो दिनेश भाई. बट लेट्स गो. Ace 4 off suit is gonna be a fold on the other table. We'll start with a check.
Yeah, I will call 1BBK bet. Yep. I can actually start donking also because A8 is good for me. But then I still don't know how this guy plays. Now the question is, how much will I get paid? I have to go for a small bet only, na? I won't get paid for a big bet. Right? Or if it's flush on flush, then it's very unfortunate. But yeah, even 3 BBs, I don't get called. Very hard to get paid here because 8 is in my range. And I have the flush also. अरे मुकेश भाई तुम्हारा तो 23k सब्सक्राइबर है. हाँ मुकेश भाई के 23,000 सब्सक्राइबर्स हैं. क्या बोल रहे हो भाई मुकेश भाई, क्या करते हो आप, यूट्यूबर हो क्या आप, यूट्यूबर हो क्या, बोल रहे हो पोकर प्रोस 23,000 सब्सक्राइबर्स, क्या करते हो आप मुकेश भाई, यूट्यूबर. यहाँ पे है अपने पास 410 जो हमने फोल्ड कर दिया है. फोर टेन फोल्ड होने के बाद अभी अपने पास क्या आएगा अगला हैंड. यहाँ पे बटन से 3-5 ओपन कर सकते हैं पर कुछ ज़्यादा नहीं हो जाएगा, ये तो शविंग स्टैक है. तो यहाँ पे ऐसे में अगर फोल्ड होता तो शायद मुझे ओपन नहीं करना चाहिए, पर शायद मैं कर भी देता. भाई इतना लंबा क्या चल रहा है भाई, ये हैंड काफी लंबा नहीं चल रहा है ये. क्या हो गया फाइनली, क्वीन 8 क्या आएगा, 9-5 सूटेड. यार क्या करते हो यार, यहाँ पे देखो गाइस अगर मैं 3-5 सूटेड खेल लिया होता तो अभी मेरे पास, अरे ये तो काफी बड़ा पॉट हो गया ऑलरेडी. मेरे पास फ्लश भी होता और ये खुद डॉन्क कर रहा है अभी. वाह ओह माय गॉड. ओके ओके स्नैप कर दिया भाई ने एसेस के साथ, 2 सेकंड के लिए सोचा भी नहीं, एसेस के साथ स्नैप कर दिया भाई ने. मतलब 1-2 सेकंड सोच लूँ शायद उसके पास फ्लश होगा, कुछ नहीं. भाई को पूरा भरोसा था कि ये बंदा ये पंट करेगा ही. पूरा भरोसा था. सिक्स एट सूटेड यार लिंप भी कर रहा है यार, इसको अच्छा हुआ मैंने इसका टैग चेंज कर दिया. यहाँ पे वहाँ पे 6-8 है, यहाँ पे 9-6 है, वहाँ पे एटलीस्ट सूटेड तो था. नवीन भाई ने ओपन किया तो 9-6 ऑफ सूट तो डिफेंड नहीं बनता. ये देखो बॉयज पिछले 2 हैंड में मेरे फ्लश लगे, आज शायद मुझे स्पेड्स खेलने पड़ेंगे. पिछले 2 हैंड में यहाँ पे लगे हैं. ब्रेक विल स्टार्ट व्हेन हैंड्स ऑन ऑल द टेबल्स आर फिनिश्ड. ऑलराइट बॉयज गोना बी टेकिंग द ब्रेक एंड बी बैक इन 5 मिनट्स.
मेरे पास है, मेरे पास है बनाना चिप्स टाइम पास के लिए, ये बनाना चिप्स और थोड़े नाचोस भी हैं। अभी अभी मैं हेल्थ की बात कर रहा था, सिक्स पैक्स बनाने का, पर अभी मैं 2 पैकेट तो लाया हूँ, देखता हूँ खाऊंगा कि नहीं। एक 5 मिनट के लिए फॉर्म ओपन कर रहा हूँ, एक ही गिव अवे है, और एक और बार फॉर्म हम टुवर्ड्स द एंड ओपन कर देंगे। एक सेकेंड, 5 मिनट के लिए ओपन कर रहा हूँ फॉर्म। ये गाना मस्त है, देखो ऑलराइट मैसेजेस दोनों हाथ में। अच्छा पढ़ लिया। आई वोंट लाई और डिसरिस्पेक्ट बट आई डोंट लाइक हैप्पी एंटर ऑन माई टेबल, ऑलवेज अनलक्की फॉर मी। अरे मुझे भी पसंद नहीं है भाई, आई डोंट वॉन्ट गुड प्लेयर्स ऑन माई टेबल, सो देर इज नो डिसरिस्पेक्ट इन दैट। आई ऑल्सो ऑलवेज होप दैट हैप्पी एंटर डजन कम ऑन माई टेबल, बट अनफॉर्चुनेटली ही इज हियर। यू डोंट वॉन्ट गुड प्लेयर्स ऑन योर टेबल राइट, बिकॉज यू नो दैट दे प्ले बेटर देन यू। तो दिनेश मेरे भाई, आई एम ऑल्सो प्लेइंग ऑन मोबाइल एंड वॉचिंग स्ट्रीम ऑन पी सी, लेट्स गो, दैट्स नाइस, थैंक यू गाइज। आई एम गोना बी जैमिंग दिस, दिस गाय हैज बीन लिम्पिंग अ लॉट, सो या 30 बिग ब्लाइंड्स, या 8s, आई थिंक आई कैन जैम दिस। आई मीन इफ ही हैज लिम्प्ड समथिंग गुड देन गुड फॉर हिम, बट अदरवाइज या बहुत ज़्यादा ही लिम्प कर रहा है। दिनेश मेरा भाई है, मैं मुकेश उनके मोबाइल से। अच्छा आप अपने भाई का मोबाइल यूज़ कर रहे हो, गॉट इट। मलिक साहब वेलकम टू द स्ट्रीम, सेज गुड लक गुड लक, थैंक यू सर, वेलकम टू द स्ट्रीम, कैसे हो मलिक साहब। ये वही बंदा है ना जो फोल्ड नहीं करता। पहले था सर, एक बार यूट्यूब से 60K अर्न किया हुआ हूँ, किया था, पर उस टाइम जॉब करता था, टाइम नहीं दे सका। गॉट इट। या यार मैंने भी एक दूसरा थर्ड ओपिनियन करके एक चैनल बनाया था, उस पर मेरे 1000 सब्सक्राइबर्स हो गए थे और एक वीडियो पे तो 150K व्यूज़ आ गए थे। उसके बाद मेरे को भी टाइम नहीं मिला और मैंने छोड़ दिया। ये आइसोलेट कर देता हूँ, आई होप दिस गाई डजेंट वेक अप, बट 8.5 बिग ब्लाइंड्स इज़ गुड इनफ, आई होप दिस गाई डजेंट वेक अप। ओह माई गॉड क्या सेटअप है, क्लब शिट, ड्रॉइंग डेड। पर हाँ अभी वो 1000 सब्सक्राइबर से 600 सब्सक्राइबर हो गए, क्योंकि सब्सक्राइबर्स ऐसे गिरते रहते हैं उसमें, पता नहीं क्यों, क्योंकि मैं तो एक्टिव तो हूँ नहीं, शायद 5-6 साल पहले एक वीडियो डाला था उसमें लास्ट, पर सब्सक्राइबर्स तो गिरते रहते हैं, पता नहीं यूट्यूब मतलब किसी ने यूट्यूब से अपना नाम निकाल दिया, डीएक्टिवेट कर दिया अकाउंट, पता नहीं क्यों कम होते रहते हैं उधर। पेड सब्सक्राइबर्स लिया हुआ है 23.3K सब्स। अच्छा एक सेकंड मलिक भाई, ये स्क्रीन आया अपने पास, या प्रॉब्ली लुकिंग एट हिज स्टैट्स, आई शुडंट हैव। प्राइवेट कर दिया होगा, नहीं भाई टोटल 32 व्यूज़ हैं बस। अच्छा हाँ पता नहीं क्या क्या होगा, पर या आई कैन रिलेट टू बींग अ यूट्यूबर एंड देन नॉट गेटिंग टाइम टू मेक वीडियोज़, मेरे साथ भी हुआ है मुकेश भाई।
अब छोटा बेट कर सकते हैं, इधर कितने लोग हैं हैंड में देखते हैं। ओ यहाँ चेक बैक ही कर देंगे ना, क्या सीन है, दोनों के पास किंग ही है। जय फिरो भाई, आज तो एक ही टिकट लाए हो यार, वही तो मैं कह रहा था ना, आप ही बोलते रहते हो ना टिकट बढ़ाओ टिकट बढ़वाओ, तो मैं तब कहता हूँ कि जितने दिन मिल रहे हो उतना दिन ले लो, क्योंकि आज देखो आज एक ही टिकट आया, राइट, पता नहीं अगले स्ट्रीम में कितना मिलेगा। तो यार आप भी समझो ना, साइट रोज़ स्ट्रीम कर रही है, तो रोज़ गिव अवे करने में, लाइक जंगली पोकर के स्ट्रीम्स हर दिन हो रहे हैं ना कोई तो कर ही रहा है, तो रोज़ गिव अवे करने में बजट कितना चाहिए रहेगा, आप सोच रहे हो महीने का कितना हो जाता है वो, तो जब तक मिल रहा है तब तक एंजॉय करने का गिव अवेज, इसलिए मैं मांग नहीं सकता कि भाई ज़्यादा दे दो, जितने मिल रहे हैं उतने लेके आ रहा हूँ, आज एक ही मिला है भाई, होपफुली अगले महीने ज़्यादा मिले। नॉट गोना बी डिफेंडिंग क्वीन डूस, एस डूस अगेंस्ट दिस डूड, या आई एम गोना जैम दिस माई सेल्फ इफ इट फॉल्स टू मी, या आई डोंट वॉन्ट दिस, इफ आई लिम्प ही जैम्स आई डोंट लाइक इट, बट आई जैम दिस माई सेल्फ देन आई कैन प्रॉब्ली गेट अ फोल्ड, राइट, या Oh, I've been moved to a different table. अपने मुकेश भाई अभी भी फर्स्ट पे चल रहे हैं, मेरा रैंक है 48th, स्टैक देख लो यार, स्टार्टिंग स्टैक ही है। पांच मिनट हो गया क्या? पांच मिनट हो गया क्या? टाइम कैसे देखूंगा मैं आया था ब्रेक के बाद, चलो और एक दो मिनट, 10:40 को बंद कर देता हूँ, 13 ही लोग भरे हैं तो आज मौका ज़्यादा मिलेगा। एंड गाइस इफ यू ऑलरेडी वन अ टिकट प्रॉब्ली डोंट फिल इट, बिकॉज आई कांट बी गिविंग टू टिकट्स टू अ पर्सन इन द मंथ दिस टाइम, बिकॉज गिव अवेज ही कम है, तो या अब हैंड ही नहीं आ रहे यार, इधर भी 4-8 आ गया जो फोल्ड कर दिया हमने, मैजिक कॉर्ड्स को हमने अच्छा प्लेयर अटैक किया है, और मे बी बिकॉज ऑफ हिज विनिंग्स, बट वी पिप ज़्यादा है बंदे का, पर भाई काफ़ी जीतता है तो, पर उसका PFR भी ज़्यादा है, इतना लाइक गैप देख रहे हो आप, PFR भी उसका तो ज़्यादा खेलता है वो हैंड्स, पर ऐसा नहीं कि हमेशा कोल्ड कॉल या फ्लैट या लिम करके खेलता है, ओपन भी करता है भाई, ओपन भी करता है। ऑल राइट, एक और मिनट में मैं फॉर्म बंद कर रहा हूँ, एक और मिनट में हम फॉर्म बंद कर देंगे। JD, welcome to the stream, says degenerate gambler spoiling young people into addiction. Oh, I'm so sorry man, you feel like that, but tu usi ke layak hai bas. Thank you for the compliment JD, and I'm really sorry that you feel that way, but welcome to the stream sir, bust ho jaldi. Yes sir, try karenge, aapki ichha puri karne की कोशिश की जाएगी, आज लग तो रहा है कि जल्दी बस्ट हो ही जाऊंगा,
लग तो रहा है भाई, इतना स्ट्रांग ओपिनियंस रखते हैं पोकर के बारे में, पर स्ट्रीम भी देखने आते हैं अपना, तो थैंक यू भाई, लाइक एक लाइक दबा दो। हार्ट, ओह ही वाज फ्री रोलिंग, फ्री रोलिंग। ये टॉम डॉन के पास इतना बड़ा स्टैक था। टॉम ड्वान के पास इतना बड़ा स्टैक था, क्या हो गया ड्वान साहब, किसको दे दिए भाई साहब? वीडियो डिलीट कर दिए, 2.3 मिलियन वीडियो व्यूज भी था वीडियो में। नाइस नाइस मुकेश भाई, उसी में आपको 60,000 मिले होंगे, 2.3। तब तो उतना ज़्यादा मिलता नहीं था ना यूट्यूब से, आजकल 2.3 मिलियन व्यूज़ है तो 60,000 से ज़्यादा ही मिलेगा आपको। अरे फोर फोर लगाएगा क्या? नहीं लगाएगा। पर उसको क्यों डिलीट किया आपने? अगर 2. वो कमा लेता ना ऐसे रखते, वो 2.3 से अगर एक दिन 4 मिलियन हो जाता तो वो ऐसे पैसे कमाते रहता वो वीडियो। अरे यार मुझे फॉर्म बंद करना है, क्या कर रहा हूँ। ओके फॉर्म बंद कर दिया, फॉर्म हैज बीन क्लोज्ड फॉर नाउ, सॉरी सॉरी 2 मिनट लेट हो गया मैं, कॉल तो नहीं कर सकता। हाँ, इसको पिन कर देते हैं मैसेज को ताकि बाद में मुझे मिल जाए। एस जैक, टॉम डॉन ने क्या इतना बड़ा स्टैक था उसका, सब दे के चला गया। किंग डूज अगेंस्ट मैजिक कार्ड्स, मैजिक कार्ड्स के अगेंस्ट हम क्या ही कर सकते हैं यहाँ पे। चलो ये बंदा पता नहीं किंग्स क्वींस एसेस क्या दिखाएगा, वी बल्ला भाई जीता है काफी, 11 लाख जीता है, पर इसका डिफरेंस देखो 36 वीपी पे PFR 5 है। और वही मैं क्यों बोल रहा था कि आई हैव टैग्ड हिम एज अ गुड प्लेयर, यहाँ पे देखो इसका वीपीएफ ज़्यादा है, 36-37 है, पर इसका PFR भी 21 है, राइट? तो ये बंदा सिर्फ कोल्ड कॉलिंग फ्लैट नहीं करता, ये बंदा खुद ओपन करके भी खेलता है, राइट? लिम्प उतना नहीं करता ये, वेरस इसका देखो वी बल्ला अभी भी लिम्प, पिछले एंड भी लिम्प किया, अभी भी लिम्प किया, तभी उसके स्टैट्स ऐसे हैं, तभी इसको मैंने क्रेजी मार्क किया हुआ है। ये तो खेलूंगा भाई, क्या पता लग जाए। ये बंदा कौन है? ये भी काफी एग्रेसिव बंदा है। यहाँ पे मेरे पास येलो नहीं है, नहीं तो आई वुड हैव गिवन येलो टैग्स, बट यूजुअली एक येलो टैग चाहिए मुझे। फ्लश ड्रॉ तो लगा हुआ है, पर यार कुछ काम का आएगा फ्लश ड्रॉ, मेरा तो कभी फ्लश लगता नहीं है। और ये देखो खुद ही भाई ने भर दिया इधर से, क्या करेगा इसने खुद भर दिया, बोल रहा है भाई यहीं से हो जाए। एंड आई कवर हिम ऑल्सो फॉर बाउंटी, डू आई दो 45? नहीं ना आई डोंट कवर हिम। तो यार मैं एक बार कॉल करूंगा ना वो बिग ब्लाइंड, अगर फ्लश मिस हो गया तो मैं छोड़ दूंगा, कभी तो लगे जिंदगी में टर्न पे, कभी भी लगता है मेरा फ्लश गाइस, आपने देखा है मेरा फ्लश लगते हुए कभी भी? मुझे मुझे लगता नहीं है मैंने पूरे स्ट्रीम पे कभी भी। अरे अभी देखो ये, दिस एक्चुअली डजेंट मेक सेंस, मतलब किंग पे इसको ओह माय गॉड, ये किंग पे आधा पॉट क्यों जा रहा है यार? अ फक, जब डजेंट मेक सेंस तब छोड़ दो यार, मतलब इतना वेट बोर्ड है, 2 फ्लश ड्रॉज है, वाई इज ही गोइंग स्मॉल? डजंट मेक सेंस, राइट? एज अ ब्लफ मैं जैम करूँ और वो किंग के साथ स्नैप कर देता अब और भी बुरा लगता है, इसलिए हमने छोड़ दिया। यहाँ पे जब कुछ सेंस नहीं कर रहा ना तब छोड़ देना चाहिए, इतना मैंने सीखा है। ये देखो वी बल्ला भाई सबको तीसरा हैंड कंटिन्यूसली, तभी ये डिफरेंस 36-5।
अब कोई भी अच्छा प्लेयर का देख लो, ये डिफरेंस कम रहेगा 22-17। नवीन भाई का देख लो, बीपी पर पीएफआर काफ़ी कम है, राइट? सिर्फ 5 या 6 का डिफरेंस है। यहाँ पे देखो 8-9 का डिफरेंस है, राइट? ज़्यादा है बहुत, करेक्ट? ओके, यहाँ पे मैं कॉल कर रहा हूँ स्मॉल ब्लाइंड से, 9-8। 3-bet भी कर सकते हैं, क्योंकि विनय बीइंग अ गुड प्लेयर वुड बी ओपनिंग अलॉट। इसका भी देखो 10 है 9 10, इट्स स्टिल बिग। रियली रियली गुड प्लेयर्स का ना डिफरेंस देख लो आप बीपी पर पीएफआर के बीच में, काफ़ी कम। ओके, यहाँ पे तो हो गया अपना 9-8 का, 3-bet पड़ा और जैम आया तो हम 9-8 छोड़ देंगे। अब क्या सोच रहे हो भाई? या इसका भी देखो 7 है डिफरेंस, तो डिसेंट प्लेयर। लगाना ही तो है का डिफरेंस भी देख लो, 6 है, डिसेंट डिसेंट प्लेयर। ये डिफरेंस देखो कुछ ज़्यादा ही है, 15। और इस भाई का, अरे वी बल्ला भाई चला गया, और कौन है अपने टेबल में? इसका भी डिफरेंस ठीक है यार, सो दिस गाय इज़ डिसेंट प्लेयर, जीता भी है पैसे। इसका इनफैक्ट स्टील परसेंटेज भी ठीक ठाक है। एक्चुअली यही कर सकता हूँ ना मैं, सबको टैग ही कर देता हूँ, मतलब स्टैट्स के बेसिस पे टैग कर दूंगा, बाद में अगर गेम प्ले अच्छा दिखा तो देख लेंगे। इसको ग्रीन करते हैं क्योंकि येल्लो तो है नहीं अपने पास। माया जाल यहाँ पे अपने को मिला है क्वीन 8 ऑफ सूट, जो हम फोल्ड करेंगे। एंटी पैंटी लुक्स लाइक अ डिसेंट प्लेयर। चलो सबको दोनों टेबल पे टैग कर दिया मैंने। जैकेट का क्या करें हम सर? नवीन भाई को हम देंगे ये वाला टैग, स्पेशल टैग देंगे नवीन भाई को। ओके, ऑल इन हो गया इधर, एस 10 वर्सेस किंग 10। अब किंग ही चाहिए भाई को, 10 तो डजंट गेट इट। एंटी पैंटी टेक्स इट डाउन with ace-10, 5-4 is gonna be a fold. Magic cards is here again on our table. शायद बस्ट होके रीबाय किया भाई ने, कितना मिल रहा है अभी रीबाय करेंगे तो नहीं, मतलब इतना ही मिलेगा 30, राइट? मलिक साहब कर रहे हैं ओके दिनेश। अच्छा वो वीडियो के लिए बोल रहे हैं, ओके ओके। ऑन दिस बिग ब्लाइंड गाइज, दिस इज द टाइम। पिछली बार की तरह मैं लास्ट तक वेट नहीं कर रहा हूँ। अगर यहाँ पे हमें कोई हैंड्स आते हैं जहाँ पे हम 3-bet जैम कर सकते हैं या ओपन जैम कॉल ऑफ कर सकते हैं तो ऑब्वियसली आई एम डूइंग इट, क्योंकि या तो हमें बड़ा स्टैक बना के ITM करना है, नहीं तो नहीं हुआ ITM तो भी चलेगा, राइट? बहुत हो गया सिर्फ ITM। मैं भी डिफेंडिंग इस टूस, डोंट हैव द एस ऑफ हार्ट्स बट आई डू हैव डूस ऑफ हार्ट्स। ये एक सी बेट तो डालेगा ही, इसके सी बेट 4.84 है और मेरा सी बेट 4.9 है, तो मैं भी बहुत सी बेट करता हूँ, तो ये भी एक सी बेट करेगा ही, तो एक बार इसका कॉलिंग तो बनता है।
अब देखते हैं, ही हैज़ टू गो बिग राइट, या दिस गाय नोज व्हाट ही इज डूइंग, आई लाइक दिस प्लेयर, बट देन ही कैन बी डूइंग दैट विद अ क्वीन विदाउट अ हार्ट राइट, सो आई एम गोना कॉल दिस, वी ब्रेक एवरीथिंग, वी डोंट गेट टू पेयर्स, वी डोंट गेट रिप्स, वी डोंट गेट अ हार्ट ऑल्सो, अब किंग क्वीन है तो भर देगा फॉर द बाउंटी एंड आई विल स्नैप फोल्ड इट, आई विल स्नैप फोल्ड इट सर, 10-4 विल बी अ फोल्ड, यहाँ पे देखो ओके 3 बेट आया है तो हम छोड़ देंगे, इसका हम छोड़ देंगे, यहाँ पे लिंप आया है तो कुछ नहीं कर सकते, अब तो मुझे ऑल ही नहीं जाना पड़ेगा बाउंटी के लिए, यहाँ पे मेरा दूसरा बुलेट है क्या, यहाँ पे मेरा दूसरा बुलेट है क्या, एक और फायर करूँगा, हाँ कर लेंगे यार, मतलब कितना स्टैक मिल रहा है, 10,000 मतलब कितना ना, 40 बिग ब्लाइंड मिल रहा है, ठीक है कर लेंगे, यहाँ पे क्या करें, अरे यार बीबी में दिखाओ भाई कितना ओपन किया है, बीबी ओपन किया है, स्मॉल ब्लाइंड से कॉल कर सकते हैं क्या, मतलब अगर ये स्नो पोर्ट अगर कुछ करेगा नहीं तो कॉल, क्योंकि यार इस बार मुझे वेट नहीं करना, यही लाइक इसने पिछली बार भी 3 वेट, या फक इट ट्राई तो कर रहा हूँ, देखो यार 10 बीबी 8 बीबी तक वेट नहीं करेंगे इस बार, ट्राई तो कर रहे हैं हम पर कुछ हो नहीं रहा, भाई साहब आप कहाँ से आ गए, आप काफ़ी एग्रेसिव प्लेयर लग रहे हो सर, पर पैसे भी जीते हो आप, एग्रेसिव भी लग रहे हो, ये मेरा येलो टैग है गाइस, दिस इज़ नॉट ये वी बल्ला वाला टैग नहीं है, ये येलो टैग है मीन्स एग्रेसिव, ये वी बल्ला को ना क्रेजी के लिए कोई और टैग बना देते हैं, वी बल्ला भाई साहब का, ताकि हमें कन्फ्यूजन ना हो, और ये अलग अलग है नवीन भाई का टैग, और ओके सिक्सेस तो 17 बिग ब्लाइंड अंदर जा रहा है, एक और बुलेट मार देंगे, मारना है हाँ मार ही देंगे, एक ही टूर्नामेंट क्या खेलेंगे यार, क्योंकि इस टूर्नामेंट में मेरे पास एक और बुलेट है, इस टूर्नामेंट में मेरे पास एक और बुलेट है, तो इधर एक ही क्या खेलेंगे, तो गुड लक अस, बाउंटी के लिए कॉल भी आ जाएगा, हमें नवीन भाई का हैंड होल्ड करना है, ये देखो री जैम भी आ गया इधर, स्नैप री जैम, अरे अच्छा 10-6, कैन वी गेट अ 6, कम ऑन वी नीड अ 6, we don't get a 6, GGS, हाँ यार मैं रीबाय कर रहा हूँ एक सेकेंड, या चलो लास्ट बुलेट है ये लास्ट बुलेट मार दिया, यहाँ पे हमने ओपन किया और हम इसको सी बेट करेंगे, और यहाँ पे अपने दोस्त आ गए हैं अपने साथ टेबल पे, मुकेश भाई, भाई तुम्हारा टैग हर बार क्यों चला जाता है, अच्छा वो लैपटॉप में बनाया था ना, अरे क्विकली आई हैव टू गो हियर एंड रिकॉर्ड वो बस्टिंग आउट हैंड, नहीं यार के ज्यादा हो जाएगा, मैं किंग फाइव ओपन करने की सोच रहा था, देन आई थॉट ज़्यादा हो जाएगा ना किंग फाइव, कबीर भाई को हमने टैग नहीं किया है, कबीर भाई ऑल्सो लुक्स लाइक अ डिसेंट प्लेयर, ये देखो बिग टाइमर अनदर वेरी गुड रेग, इसका भी देखो डिफरेंस,
if you want to identify someone, basically on the surface I'm saying, so obviously someone who has these stats can also be a maniac, but on the surface level you can just look at the VPIP and PFR and look at the difference, right? So most of the cases, for a decent player, that difference would be less. Ooh, you 3-bet, I 4-bet, see another reg, Pariskara thoda 9 ke around air difference, another really really good reg. चलो यहाँ पे एक्चुअली मुझे उतना आज खेलने का मूड नहीं था, पर एक ही टेबल क्या खेलूँ, तो इसने यहाँ पे हमने दो बुलेट तो मार दिया, अभी तीसरा भी मार दिया, शायद ये आखिरी बुलेट है, अगर इसकी इसमें भी बस्ट हो जाऊँगा तो फिर क्या ही करूँगा, इस पे भी बस्ट हो जाएंगे तो फिर क्या ही करेंगे, एक ही टेबल खेल लेंगे, क्योंकि यहाँ पे लेट रेज अभी भी 2 घंटे का है और यहाँ पे लेट रेज 1 घंटा 50 मिनट का है। ओह माय गॉड, मैं आपको डबल अप दूंगा सर, प्ले विथ मी कह रहे मुकेश भाई। मुकेश भाई आप तो ओपनली कोल्यूशन कर रहे हो, ऐसे नहीं कर सकते मैं आपके साथ खेल के आपको हरा के ले लूंगा पर आप मुझे ऐसे दे नहीं सकते, वो कोल्यूशन हो जाएगा, कभी भी कोल्यूशन नहीं करने का पोकर में, यू नो कोल्यूशन, गोस्टिंग, मल्टी अकाउंटिंग, ये सब एक्चुअली लाइक अ वेरी वेरी सीरियस ऑफेंस ऑनलाइन पोकर में। इंडिया में पकड़े लोग कम जाते हैं, पर आई गेस आउटसाइड इंडिया इट्स टेकन कंसिडर्ड अ वेरी वेरी सीरियस ऑफेंस एंड पीपल डू गेट पिनलाइज्ड वेरी हेविली, देयर अकाउंट्स गेट ब्लॉक्ड, देयर बैलेंसेस एंड एवर। इंडिया में भी आज इतना आता रहता है ना आपने देखा होगा फेसबुक में, IPPA में, TPG में लोग पोस्ट करते हैं कि मेरा अकाउंट ब्लॉक हो गया, मेरा ये हो गया, राइट? तो इंडिया में भी nowadays sites have started doing it, पर बाहर तो यार इट्स कंसिडर्ड एज अ वेरी वेरी लाइक, उसके बारे में सोचना भी नहीं मुकेश भाई। ये मैं खुद जैम कर रहा हूँ अगेंस्ट अ गुड प्लेयर, ही माइट हैव लिम्ड एज अ ट्रैप, बट या आई एम गोना गो विद इट। यहाँ पे हमने 3s ओपन किया बिकॉज वी आर डेस्परेट इन दिस स्मॉल टूर्नामेंट, ये किसी भी एंगल से ओपन नहीं है अंडर द गन प्लस 1 से, इसको फोल्ड करना है हमें, फोल्ड है ना, पर हम कर रहे हैं ओपन 3, सत्यानाश। इंडिया में आजकल साइट्स हैव स्ट्रेंथन द सिक्योरिटी एंड फिर भी इंडिया में पकड़ा जाना इज वेरी टफ, बट होपफुली साइट्स मेक इट वेरी वेरी टफ फॉर दिस चीटर्स टू चीट। आई गेस वन ऑफ द मोस्ट कॉमन फॉर्म्स ऑफ चीटिंग इन इंडिया वुड बी गोस्टिंग। गोस्टिंग मतलब आप खेल रहे हो और आप फाइनल टेबल पहुंच गए एक टूर्नामेंट में, या आप डीप रन कर रहे हो, तो आप अपने दोस्त को जो अच्छा प्लेयर है समझो, या आप किसी कोचिंग में हो और आपका कोच भी ऐसा ही है और वो अच्छा प्लेयर है, तो आप उनकी मदद लेके वो हैंड खेल रहे हो, या वो आपके लिए खेल रहे हैं, वो अपने कंप्यूटर पे लॉगिन करके आपके लिए खेल रहे हैं, या आप उनको कुछ तो वीडियो शेयरिंग गूगल मीट करके आप उनको दिखा रहे हो और वो आपको हेल्प कर रहे हैं और बता रहे हैं कि यहाँ पे आपको ऐसा खेलना है वैसा खेलना है। सो गोस्टिंग इज़ आई गेस या वेरी वेरी बैड। ऑलराइट, सो ओपन होता तो मैं 27 बिग ब्लाइंड्स जैम ही कर देता, तो आई कंसिडर दिस लिम्प एज एन ओपन एंड आई एम गोना जैम। मुकेश भाई सोच रहे थे, थैंक गॉड। हम्म,
और घोस्टिंग के काफ़ी इंस्टेंसेस भी, देर हैव बीन विसल ब्लोअर्स राइट, जिन्होंने फेसबुक पे या ब्लॉग्स के थ्रू बताया कि इतने बड़े बड़े कोचिंग स्टेबल्स में भी घोस्टिंग होता है एंड ऑल ऑफ दैट राइट, बट उसमें कुछ एक्शन तो हुआ नहीं. तो वही है कि हाउ डू यू प्रूव राइट, इट्स वेरी टफ टू प्रूव घोस्टिंग. आई गेस द बिगेस्ट चैलेंज फॉर साइट्स इफ दे वांट टू मेक द गेम रियली रियली फेयर इज टू ब्रिंग इन सम काइंड ऑफ अ सॉफ्टवेयर अपग्रेड और सम काइंड ऑफ समथिंग वेयर यू कैन आइडेंटिफाई इफ समवन इज टेकिंग समवन एल्सस हेल्प व्हेन दे आर रनिंग डीप और व्हेन दे आर ऑन अ फाइनल टेबल. कुछ तो कर सकते हैं गेस साइट्स, बट ऑब्वियसली दैट वुड नीड अ लॉट ऑफ टाइम एंड लॉट ऑफ मनी एंड ऑब्वियसली स्टेप बाय स्टेप साइट्स आर वर्किंग टूवर्ड्स इट. यहाँ पे देखो ऑल इन ऑल इन तो हम फोल्ड कर देंगे. मेरे पास स्पेयर था और टू पेयर हो गया और मैं जीत जाता ये हैंड. अब इसकी बाउंटी के लिए तो मैं कवर करता हूँ इसको, पर हमारे पास आया है 9-7 ऑफ सूट, इसका कुछ किया नहीं जा सकता. नवीन भाई इसकी बाउंटी के लिए ओपन कर रहे हैं, बड़ा साइज़ भी ओपन कर रहे हैं ताकि ऑल इन जाएगा. ये देखो और कोई और आए ना, इसलिए नवीन भाई ने 3 BB किया है. अब देखते हैं नवीन भाई क्या दिखाएंगे. आई गेस एनी A6 ही वुड बी ओपनिंग फॉर द बाउंटी, एनी पॉकेट पेयर्स ही वुड बी ओपनिंग राइट. सो लेट्स सी किंग क्वीन किंग जैक भी या एनी A6 एंड ऑब्वियसली इज अहेड, जस्ट हैज टू अवॉइड अ 10 किंग जैक. देर इज़ अ 10, he had a 10 with him, still there is that 10. Yep, that's how poker is right. वी बल्ला भाई साहब अपना लिंपिंग लिंपिंग कर रहे हैं गाइस, पर इम्पोर्टेंट तो ये टेबल है. यहाँ पे हम मुझे पिछली बार की तरह ब्लाइंड आउट होके 5 BB 6 BB नहीं करना है. तो आई एम गोना बी प्लेइंग वेरी वेरी एग्रेसिवली विथ 30 BB स्टैक. यहाँ पे मुझे स्पॉट्स लेने ही पड़ेंगे, यहाँ पे मुझे अपने मार्जिनल प्रीमियम हैंड्स के साथ फ्लिप्स लेने ही पड़ेंगे एंड दैट इज़ द प्लान राइट. सो दैट इज़ द प्लान. सो 3-bet all-ins एंड ओपन कॉल्स आई एम गोना बी डूइंग. मुकेश भाई इज इन्वॉल्व विथ दिस गाय and the pot pot is 18 big blinds. अब तो किंग होगा तो जैम करना पड़ेगा या रेस करना पड़ेगा इनको, कॉर्ड्स है तो भी रेस करना पड़ेगा या किंग ही किंग या कॉर्ड्स है मुकेश भाई के पास इधर. और ये भाई सबके पास कुछ नहीं है. ना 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 ना. हमारे पास है पॉकेट जैक्स, हम ऑब्वियसली इसको ओपन करेंगे. 3 BB ओपन कर रहा हूँ बिकॉज आई कॉन्ट डू 2.2, अदरवाइज आई हैव गॉन फॉर 2.2. और यहाँ पे अभी ऑब्वियसली देर आर लाइक 4 regs बट देर आर 3 red tags ऑल्सो ऑन द टेबल हु बीन लिंपिंग एंड कॉलिंग अ लॉट राइट. VPIP देख सकते हो आप. इसको क्यों मैंने रेड टैग दिया है भाई, काफ़ी पहले का रेड टैग दिया है क्या? इसका स्टार्ट देख के लग तो नहीं रहा पाब्लो भाई को देखे कि ये रेड टैग देना चाहिए इसको. ये देखो खुद आगे से बेट कर रहे हैं तो मैं इनको रेस करके खेलूँगा. यहीं पे अगर ये फोल्ड कर दे तो ठीक है, नहीं तो भाई साहब बोल रहे हैं ओ माय गॉड. भाई साहब के पास 10 है या फ्लश ड्रॉ है ना अभी यार, फ्लश मत दे दो बस. अभी देखो सोच रहा है वो, ऑब्वियसली उसके पास फ्लश है अभी. अब मैं हीरो कॉल करूँगा इधर. ओके तो उसके पास 10 ही था या दैट काइंड ऑफ बेटिंग इज ओनली अ 10 और अ फ्लश ड्रॉ. तो
इसको तो रेड टैग मैंने सही दिया है, और इसको फ्लॉप पे रेस करके हमने जितना वैल्यू ले सकते थे ले लिया। या पर ये पाब्लो भाई को हमने रेड टैग क्यों दिया है? पाब्लो भाई लुक्स लाइक अ डिसेंट प्लेयर, तो हम इनको अभी टैग हटा देंगे और बाद में टैग देंगे। आई मीन रीबिल्डिंग एंड ग्राइंडिंग नाउ, दे नेवर नो व्हेन अ वन डे पार्टी टर्न्स इनटू अ वीक लॉन्ग क्रेजी राइड, राइट? इट हैज हैपेंड बिफोर विथ यू, सो इट माइट हैपन अगेन। या बट आई एम ग्लैड दैट योर ब्रेक वॉज ओवर मैन, एंड ब्रेक इज ओवर। यू आर पार्टिंग लाइक क्रेजी। लेट्स होप दैट the grind goes in your favor this time. Good luck for the grind, sir. Naveen bhai has jammed, so obviously I'll call it off for the bounty. 15 big blind Naveen bhai ke sath flip kar lenge, but Naveen bhai will always be ahead here, right? But agar koi aur nahi aayega to main Naveen bhai ka call kar dunga for the bounty. I'll call off with jack 10 suited. रोहन खान, रोहन भाई कह रहे हैं चलो ब्रो आज साथ में फाइनल टेबल करते हैं, सिक्स्थ पे चल रहा हूँ, लेट्स गो लेट्स गो। रोहन भाई आप भी हो, मुकेश भाई भी हैं, पर मेरा तो कुछ समझ नहीं आ रहा यार, मेरे पास 36 बिग ब्लाइंड्स हैं, आप सब लोग 100-100 बिग ब्लाइंड लेके। अरे यार, सो गुड प्लेयर जैम, सो आई थिंक आई हैव टू लेट दिस गो। अच्छा हो यार जैक्स ही थे नवीन भाई के पास। अ गुड प्लेयर वेरी ईगर फॉर द बाउंटी, आई डोंट नो। ओके, यहाँ पे इंटरेस्टिंग स्पॉट है, मुकेश भाई ने लिंप किया अंडर द गन से, और यू थ्री बेट आई फोर बेट ने भी लिंप किया है, तो आई थिंक आई हैव टू आइसोलेट दिस, राइट? पर मुकेश भाई कुड हैव लिंप्ड समथिंग नाइस, बिकॉज अंडर द गन से लिंप किया उन्होंने। ही स्टिल कॉल्स, क्वेश्चन इज यू थ्री बेट आई, यार अब तो किंग हिट कर लिया हमने, मुकेश भाई एस किंग दिखाएंगे, एसेस दिखाएंगे, तो कुछ नहीं कर सकते। सिंस आई डोंट हैव क्लब्स आई हैव टू गो बिग, एंड आई थिंक आई एम गोना गो दिस मच। अब मुकेश भाई के पास एस किंग है तो, ओह माय गॉड हाउ डज दैट हैपन ऑन द टर्न मैन, मेरा कभी भी फ्लश टर्न पे लगा नहीं है आज तक जिंदगी में, पर जब अब मेरे पास साला टॉप पर होता है टर्न पे, एस भी दे दो क्लब्स भी दे दो, मतलब कोई ऑप्शन ही नहीं है। Fuck my life. अरे यार मुकेश भाई फोल्ड क्या कर रहे हो? मुकेश भाई फोल्ड कैसे कर रहे हो आप वहां पे? अब आर यू फोल्डिंग देयर? फोल्ड कैसे कर रहे हो मुकेश भाई? ये मुकेश भाई ये देखो, ये सब नहीं करना है आपको, हैंड कैसा कैसा खेलना है, ये स्ट्रीम हो रहा है, अगर कोई देखेगा तो आप पे कल्यूजन का चार्ज भी लग सकता है कोई देख के, आप ये सब मत करो, आप अपना गेम खेलो। आप क्यों फोल्ड कर रहे हो उसको, क्या कर रहे हो यार? हाँ मुकेश भाई क्या कर रहे हो? सो बिग टाइमर का अंडर द गन ओपन पे मैं जैम कर रहा हूँ यार, आई एम गोना टेक दैट फ्लिप राइट, आई हैव टू, सो आई एम गोना बी जैमिंग ऑन बिग टाइमर्स अंडर द गन ओपन इंस्टेड ऑफ थ्री बैटिंग हिम, इफेक्टिव 27 बिग्स के लिए। वी हैव द सेम हैंड, एस ऑफ स्पेड स्पेड, अरे यार ओके, या डजंट गेट देयर, बट या आई हैव टू टेक दिस स्पॉट्स, आई हैव टू टेक दिस स्पॉट्स। टारगेटिंग कांट इवन मूव टुडे, सोर ऑल ओवर आफ्टर कमिंग बैक टू जिम, प्लेइंग इटसेल्फ हर्ट्स, playing itself hurts, holy shit. So you went really really hard in the gym, huh? Targeting 6k hands a day, 2.5k done today so far, yesterday I did 5.4k hands, let's go. That's good, right? So your target was 6 and you've done 5.4 yesterday, and today probably you'll play for another 3-4 hours, you can easily do 5k hands, let's go. So good luck. Dark Knight says, Jay bro please open the form, मैं आज लेट हो गया, डार्क नाइट आल ओपन बाद में ओपन किया जाए करेंगे। ओ मुकेश विंस अ फ्लिप अगेंस्ट बिग टाइमर, लेट्स गो मुकेश भाई। एंड मुकेश भाई आप अपने फोल्ड क्यों किया उधर बताओ जरा,
ये सब नहीं करना है भाई। मुकेश भाई सुन रहे हो आप? आप स्ट्रीम पे हो क्या? सुन रहे हो ना? ये सब नहीं करना है, आप सीधा सीधा अपना गेम खेलो, नहीं तो आप मुश्किल में आ जाओगे। देखो फिर बाद में अकाउंट ब्लॉक हो गया, आपके पैसे अटक जाएंगे। ये सब नहीं करते भाई मुकेश भाई, ये सब नहीं करते। अरे यार रेड टैग है जिसने अभी तक ओपन नहीं किया है, लिम कर करके खेल रहा है। ओ माय गॉड भाई, चेक भी कर रहा है, उसने पहली बार ओपन किया है। मतलब क्या रेंज है इसका, क्या पता, मैं भी चेक कर रहा हूँ यार। देखो क्या बचाऊँ मैं, एसेस किंग्स ही है गाइस वो। यूजुअली ये ऐसे लोग जो हमेशा लिम करते हैं और वो जब ओपन करके आते हैं तो दे यूजुअली एंड अप, आई नोटिस दिस अ लॉट ऑल्सो, इज दैट पीपल हु डोंट स्टडी और हु जस्ट स्टार्ट प्लेइंग पोकर और हु प्ले फिशी पोकर, दे टेंड टू ट्रैप चेक देयर एसेस किंग्स ऑन ऑन अ वेरी स्मॉल बोर्ड, राइट? आई हैव यूजुअली सीन दिस, दे चेक देयर ओवर पेयर्स क्वाइट अ फ्यू समटाइम्स, सो यू ऑल्सो हैव टू पिक अप ऑन दैट, दैट हु माइट बी, हु कुड बी डूइंग दैट। डार्क नाइट में ओपन करूंगा टुवर्ड्स द एंड, डोंट वरी, आई विल ओपन द फॉर्म। यहाँ पे देखो यार, क्वींस वर्सेस सेवन्स, एंड सेवन्स का सेट लग गया है, आर लक टू क्वींस। 10-6 इज गोना बी अ फोल्ड, और यहाँ पे अपने पास है 2-7 सूटेड विच विल आल्सो बी अ फोल्ड। डेविल के मुख कह रहे भाई ने दे दिया। हाँ पर नहीं कर सकते ये सब मुकेश भाई, नहीं कर सकते ये सब। नहीं, इट्स नॉट गुड गुड गेम डेविल केमू, ये पोकर में नहीं कर सकते यार, आपको करना भी नहीं चाहिए। हम दोनों दोस्त हैं, आप मेरा स्ट्रीम देख रहे हो, आप मेरे व्यूअर हो, वो सब ठीक है, पर जब हम हैंड खेल रहे हैं तो हम हैंड खेल रहे हैं, और जो अच्छा खेलेगा, जिसके पास अच्छे कार्ड्स होंगे वो जीतेगा। ये सब आप प्लीज़ मत करो, फोल्ड करना एंड ऑल ऑफ दैट, ठीक है? इट्स रियली नॉट एडवाइजेबल, एंड बेसिकली इट्स अ फॉर्म ऑफ कोल्यूजन ऑल्सो नो, व्हेन यू डू इट। तो अगर आप अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ भी कर रहे हो तब भी आपको नहीं करना चाहिए ये, बिकॉज देन इट वुड अमाउंट टू कोल्यूजन, राइट? और कोल्यूजन में अकाउंट बैन हो सकते हैं, राइट? राइट नितिन भाई को क्या हो गया? नितिन भाई काफी गुस्से में लग रहे हैं। नहीं होती ना कोई बेट ना रेज, फिर भी फोल्ड कर दिया। रोहन खान कह रहे जी जी मुकेश ब्रो, दिस इज फॉर यू मुकेश ब्रो, दिस इज फॉर यू। नो नो, डोंट एनकरेज इट रोहन, डोंट एनकरेज इट, नहीं करना चाहिए मुकेश भाई। आई नो हिज इंटेंशंस आर गुड बट प्लीज नेवर डू इट। इसको फोल्ड कर देंगे।
लोगों के मेहनत का पैसा लेते हुए जय फेरो नितिन, ब्लॉक करवाओ इनकी आईडी, अभी कंप्लेंट करता हूँ जंगली पोकर को, प्लीज नितिन। ये मैं लाइव स्ट्रीम कर रहा हूँ, तुम क्या कंप्लेंट करोगे, इधर लाइव स्ट्रीम पे है। बट थैंक यू आपके कंसर्न के लिए नितिन। आज मुझे पता नहीं गुस्सा नहीं आ रहा ज्यादा क्योंकि मेरे बॉडी में एनर्जी नहीं है ना, तो गुस्सा नहीं आ रहा ज्यादा। गोइंग फॉर डीपीटी से सॉल्व क्लाइंट्स यार मतलब आई विल प्ले वन और टू इवेंट्स आई गेस, बट आई वोंट बी प्लेइंग ऑल, एंड होपफुली आई हैव सम गुड डीप रन्स बिफोर द डीपीटी स्टार्ट्स, बट एटलीस्ट आई विल प्ले वन इवेंट, एटलीस्ट आई विल प्ले वन इवेंट। आर यू प्लानिंग टू कम, आर यू प्लानिंग टू कम? If you're planning to come, then we can catch up. But I'll at least come over and play one event, because then I obviously it's been ages since I've played a live tournament. So yeah, let's do it. इनकी पहले से setting है 100%, उसको chips दे दिया ताकि stack बन जाए। Nitin at Jungle Poker, please look into this. Please Nitin, complain कर दो, email कर दो, support@junglepoker.com। ऐसे मत करो बिकॉज मुकेश भाई देख मुकेश भाई मुश्किल में आ जाएंगे, तो ना ही करो तो ठीक है, बट कर भी दो क्या ही है, वैसे भी लाइव स्ट्रीम है। आई कैन ओपन फ्रॉम बटन राइट, ये क्या हो रहा है? अच्छा लिम्प, ओके लेट्स गो फोर बिग ब्लाइंड्स। आर यू कमिंग फॉर डीपीटी सॉल्व क्लाइंट्स? अरे मुकेश भाई फिर से आ गए, अच्छा हैंड ही दिखाएंगे मुकेश भाई, पर ये रेड टैग भी आ गया। आई एम नॉट गोना बी सी बेटिंग दिस राइट, ओके वी डू हिट अ पेयर बट देयर आर टू फ्लश ड्रॉज आउट देयर, आई डू हैव अ डायमंड विथ मी। पर इसका मुझे टेंशन है यार, मुकेश भाई चलो यार अब तो मुझे बड़ा ही बेट करना पड़ेगा, आई हैव टू बेट बिग बिकॉज़ देयर आर टू फ्लश ड्रॉज आउट देयर, आई एक्चुअली हैव टू गो पॉट साइज। आई जस्ट होप मुकेश भाई ने कुछ अच्छा लिंप ना किया हो, लाइक ही कैन हैव किंग क्वीन, ही कैन हैव एस क्वीन, ही कैन हैव अ सेट हियर, और आई डोंट नो स्मॉल ब्लाइंड से कॉल किया उन्होंने। ओके ही फोल्ड्स, अरे यार ओह माय गॉड, या आई हैव टू फोल्ड ऑन दिस। ऑलराइट मनीष भाई ऑन अ टेबल, देखो इनका भी डिफरेंस, अनदर गुड रेग मनीष जांगिद। डार्क नाइट इज ओके, किस चीज के लिए डार्क नाइट, किस चीज के लिए? आज मुझे लोगों को बैन करने का भी उतना मूड नहीं आ रहा है, मैंने इसको भी बैन नहीं किया पहले भी, कोई कुछ जेडी को भी मैंने बैन नहीं किया, नितिन को भी बैन नहीं किया, आज मेरे को बस छिल करके खेलने का मूड में हूँ मैं, तो छिल करके खेलते हैं आज। पॉकेट फोर्स, मैं 3x ओपन कर रहा था ना, एंड दिस गाय डजंट लाइक फोल्डिंग, तो बट यार 3x में अभी मनीष भाई जैम कर सकते हैं, तो आई शिफ्ट टू 2x नाउ बिकॉज मनीष भाई हैज अ स्टैक विद विच ही कैन जैम राइट। मनीष भाई अच्छा, otherwise I would rather go 3x because of this dude, this dude is not folding. Mm-hmm.
नितिन ब्रो, बांग पी के आए हो क्या? केमिकल समाउ आई यू नो व्हेन योर बॉडी इज एग्जॉस्टेड यू डोंट वांट टू गेट इन्वॉल्व विद पीपल लाइक दैट, एंड दैट्स एक्चुअली गुड आल्सो फॉर योर मेंटल हेल्थ. अदरवाइज आई रिमेंबर द अदर डे आई गॉट सो पिस्ड ऑफ एट वन गाई, दैट गाई जस्टिन जॉस्टिन टू कम टूडे. आई मीन आई एम नॉट इन्वाइटिंग हिम. प्रॉब्ली आई बी ओके विद इट बिकॉज आई एम लाइक फक, माई बॉडी इज टू टायर्ड फॉर दिस शिट. बट या ऑन अ सीरियस नोट मुकेश भाई, आप अपने क्लोज फ्रेंड के साथ भी कभी भी सी आप क्या बोलते हैं, गेम को अलग रखो, आपकी दोस्ती अलग रखो. अगर अब देखो, मैं और नवीन भाई लाइक वी आर गुड फ्रेंड्स, राइट? वो मेरे स्ट्रीम पे भी आ चुके हैं, हमने इतना ड्यूअल स्ट्रीम किया है. मैं उनको जैकटेन से कॉल कर रहा था, आपने हम दोनों को कभी स्लो प्ले या कुछ तो करते हुए देखा है? नहीं ना. सो गेम अपनी जगह है, फ्रेंडशिप अपनी जगह है, एंड पोकर में ये करना इज़ रॉन्ग, यू कॉन्ट डू इट, राइट? इट्स कॉल्ड कोल्यूजन, एंड यू कॉन्ट स्लो प्ले और डू समथिंग अगेंस्ट योर फ्रेंड, राइट? सो या प्लीज़ डोंट डू दैट मुकेश भाई. अगर आपने लाइक बहुत किया तो साइट आपको बैन भी कर सकती है, मतलब बहुत किया, आपने कभी भी किया तो साइट आपको बैन कर सकती है, और आपका अकाउंट फ्रीज हो जाएगा, आपके फंड्स फ्रीज हो जाएंगे. तो ये सब करने का ही नहीं है, ठीक है? सुयोग सेज आई एम प्लानिंग टू कम फॉर डीपीटी. ओह लेट्स गो सुयोग, लेट्स कैच अप. या सो आई एम गोना बी प्लेइंग वन इवेंट एट लीस्ट, दैट सम द चीपेस्ट इवेंट, 25,000 का कुछ है ना. या आई प्ले दैट वन. गोना गो, आई डोंट नो व्हाई आई एम गोइंग हाफ पॉट हियर. प्रॉब्ली शुड चेक माई एंटायर, नो बट देर इज अ डूज, राइट? आई मीन इफ देर इज 7, 9, 8, नाउ आई हैव एन ओपन एंड. सो बिग ब्लाइंड के रेंज, स्मॉल ब्लाइंड, दिस कॉल्ड फ्रॉम स्मॉल ब्लाइंड, एंड आई स्टिल कॉन्ट डिसाइड वेदर टू टैग हिम एज अ गुड प्लेस. स्टैट्स लुक डिसेंट, ही इज वन अ लॉट ऑफ मनी. नाउ आई हैव एन ओपन एंडर. इज ही फोल्डिंग हिज 10 ऑन दिस? इज ही फोल्डिंग हिज 9 ऑन दिस? नो, राइट? सो प्रॉब्ली चेक्स बैक हिज 10, 9, बिकॉज एस इज इन माई रेंज, अंडर द गन के रेंज में एस इज ज़्यादा है. But I don't have a club with me, yeah. So probably he'll show a 9 or a 10, right? Yeah, 10. So on that turn, he was not folding his 10. Yeah. So I would have had to fire the river also, bet the turn, bet the river. But he has queen of clubs also. Probably he would have folded the river if I had bet flop and river. Sorry, turn and river. Manish Bhai says, good luck, good luck. Welcome, welcome, Manish Bhai. Aap mere table pe ho, bas jam mat karna. बस जैम मत करना, कॉल कर देंगे हम. कह रहे हैं मनीष भाई, ये स्क्रीन तो जैम मत करो, आपका ये स्क्रीन कभी लगता ही नहीं है. ओके, लेट्स होप वी हैव टू डिफेंड दिस. जैक सिक्स सूटेड, ओह माय गॉड भाई, एक बार तो फ्लश लगा दो, एक बार तो फ्लश लगा दो. मनीष भाई ने बड़ा बेट किया इधर, ऑब्वियसली विथ हिज ओवर पे स्टॉप है. आई मीन किंग्स एंड एसेस विथ अ क्लब, ही इज गोना गो बिग. ओके लेट्स सी नाउ इफ दिस गाय शोज अ 9, मनीष भाई विल बी पिस्ड, बट ही हैज टू गो विथ हिज एस क्वीन, किंग क्वीन, हिज एसेस, किंग्स, विथ एवरीथिंग ही हैज टू गो नाउ. या एंड फ्लश, ओ फ्लॉप फ्लश, ओ मनीष भाई गेट्स द, मनीष भाई गेट्स देयर ऑन द रिवर. अरे अंडा भी मार रहे हो बेचारे को यार. मनीष भी उसको जला भी रहे हैं, देखो. एनीवेज गाइस, आई एम गोना बी टेकिंग दिस ब्रेक एंड बी बैक.
ये ब्रेक्स काफ़ी जल्दी नहीं ख़त्म हो रहे हैं आजकल, मुझे लगा अभी अभी गया था मैं और अभी अभी वापस आ गया। जैक नाइन सूटेड, यहाँ पे अपनी रैंक क्या चल रही है? डिसेंट रैंक चल रही है, बट वही है, जैक नाइन सूटेड हम लिम्प करेंगे मुकेश भाई के अगेंस्ट। एक सेकेंड गाइस, मैसेजेस आ रहा हूँ। अगर ये ओपन में भी आइसोलेट भी करेंगे तो आई विल बी कॉलिंग इट। कहाँ चले गए मुकेश भाई? डिसकनेक्टेड हो आप? ब्रेक खत्म हो गया, वापस आ जाओ। अपना स्टैंडर्ड एक भी बेट करेंगे। अगर डिसकनेक्टेड है तो हम पॉट ले लेंगे, अगर वापस आ गए तो टर्न। अरे वापस आ गए, सेवन और टेन डबल घटी है, तो प्रॉब्ली आई कैन फायर दिस वंस मोर। बट मुकेश पे अपना क्वीन तो छोड़ेंगे नहीं, बट ट्राई तो करेंगे एक बार। वी नीड अ टेन और अ सेवन, रेज ना करे बस। वी डोंट गेट देयर, वी डोंट गेट देयर। कितना स्टैक है अपने पास? 60,000, विच इज़ डबल द स्टार्टिंग स्टैक। शुड आई ब्लफ एट दिस? नहीं यार, मुझे नहीं लगता वो अपने टॉप पेयर फोल्ड करेंगे। आई एम गोना चेक दिस, गिव अप। अरे वाह, तो सिक्स को तो फोल्ड करवा सकता था मैं, सिक्स को तो फोल्ड करवा सकता था। कुड हैव बेट इट, कुड हैव बेट इट, शुड हैव बेट इट। सुयोग सेज आई एम प्लानिंग टू कम फॉर डीपीटी। लेट्स गो सुयोग, लेट्स कैच अप मैन। मे बी एक दो इवेंट खेलूंगा, प्रॉब्ली जस्ट वन, एंड इफ आई रन गुड इन दैट और इफ आई हैव सम डिसेंट स्कोर्स ऑनलाइन देन प्रॉब्ली आई विल प्ले टू। छोटू गोटवाल, वेलकम टू द स्ट्रीम, सेज मनीष भाई लेजेंड है, इसको ब्लॉक नहीं किया स्टार्स वालों ने, इनको क्यों ब्लॉक करेंगे भाई? छोटू भाई, मनीष भाई ने तो, मनीष भाई पहले बोलते थे कि स्टार्स उनका ससुराल है, उन्होंने स्टार्स पे इतना शिप किया है, अभी भी स्टार्स से ही खेल रहे हो क्या मनीष भाई? नहीं, अभी तो जंगली पे आ गए होंगे, जंगली पे भी आके कमा लिया मनीष भाई ने। ओह सॉरी, यहाँ पे बड़ा हैंड चल रहा है विथ मनी। ओह मनीष भाई ने जैम कर दिया। फ्लश इज गेट देयर, तो मनीष इज सेइंग ही हैज अ फ्लश, मुकेश भाई हैज अ डिसीजन, ही फोल्ड्स इट, ही लेट्स इट गो, लेट्स इट गो। अनुराग सिंह पूछ रहे हैं व्हाट इज डीपीटी ब्रो? डीपीटी इज डेल्टिन पोकर टूर, इट्स अ लाइव series which is happening in May, I guess, so you can go to that particular website and find out the schedule. So usually everyone you see or you've played against online, right, they would be coming there, so you get to meet a lot of people, you get to interact, you get to hang out with them. So I'll be going just to meet people because my bankroll doesn't support playing a 20,000, 30,000, 50,000. So there are tournaments with 1 lakh, 2 lakh binds and all of that. So it starts from 25,000, I guess, the cheapest tournament, and it goes up to like 2 lakhs. So yeah, I'll be playing one tournament because it's fun, right, to play live tournaments. It's actually fun. So I'm going to... Aray, yaar, tense hai sab logon ne. Fold. Ye kya mera live chal raha hai kya, guys? Delay to hai na? Kaise tense pe sab logon ne fold kar diya, yaar? What the hell? Ab Naveen bhai open jam kar rahe hai. 3 से तो मैं कॉल नहीं कर रहा, अब तो चलो ठीक है, अब तो डिसीजन ही नहीं है। ओह इधर ऑल इन हो गया है, छोटा पॉट है एंड ही गेट्स हिज स्ट्रेट, हुआ क्या? नहीं हुआ, तो मुकेश भाई लूजेस स्मॉल पॉट। एस जैक, एस जैक थ्रीज में हो जाता मेरा। जय जय शिव शंकर। यहाँ पे क्वींस है। आई एम गोना स्टिक टू 3BB मैन, आई डोंट नो व्हाई, बिकॉज ऑफ ये जो रेड टैग है ना, इसकी वजह से। या सो अनुराग, DPT इज अ लाइव टूर्नामेंट सीरीज व्हिच इज व्हिच हैपेंस इन गोवा इन डेल्टन रॉयल, एंड या सो इफ यू कम डाउन आई थिंक यू कैन विन सैटीज एंड ऑल ऑनलाइन। सो
I'll also, if there are Saturdays, then I'll try through that. And mostly to meet people, yeah. To meet people, you can come to Goa. I'm gonna be opening my Queen 10 suited, obviously. Now, if I'm opening my Queens for 3BB, then I have to open my Queen 10 also for 3BB, which I actually is not a great open. But if you 3-bet, I 4-bet shoves, I have to call it off. Because this is when I have to take these flips. What's my rank? 26. My rank is decent. So if I lose 16 big blinds right now, I would have 26, right? What if I 29, and that would put me, okay, they fold. Okay, fine. Ten jack can be defended, but I'm not calling a jam from U3-bet, I4-bet. But if someone opens, I'll defend it. But I'm not calling a jam. Because his jams would at least be King X, Queen X, suited Queen X's, King X's. Right? So, I'm not gonna be calling that. He opens. Yeah, I'm gonna be defending. No. Yeah, I have to defend, yeah. I have to defend my Jack 10. It'll be easier. I would love for him to jam now. But otherwise, yeah, I'll have to defend this. I have a 10 of diamond. He's gonna see bet, right? Yeah, obviously. He goes big also. Mera see bet kitna hai? Mera zyada hai thoda. Okay, I have to let this go now. Matlab backdoor gut shot ka chance hai bas, but इस टूर्नामेंट में तो दो तीन बुलेट हो गए यार, वेस्ट हो गया तीन बुलेट. क्या ही कर रहा हूँ मैं इधर, क्या रैंक है, 42nd, 43rd. देखो तीन बुलेट. ओपन जैम कर रहा हूँ यार मैं. कॉल आएगा तो आने दो. नवीन भाई सोच रहे हैं हैंड है क्या. नहीं तुम कॉल करो. नहीं तुम कॉल करो. कॉल तो चाहिए गाइस. क्या करूँगा मैं 18 बिग ब्लाइंड के साथ. अबे तुम कर लो, कर लो. अबे यार मेरा टेंस बर्बाद हो गया, मेरा क्वींस बर्बाद हो गया. व्हाई डज दिस हैपन. तो यहाँ पे क्या हुआ, ओपन किया भाई ने, तो मैंने A7 ऑफ सूट फोल्ड कर दिया विद मनीष भाई ऑन द बिग ब्लाइंड. या आई थिंक आई विल हैव टू ओपन इफ दिस फोल्ड्स. बटन से तो ये स्लैम डंक ओपन है. यहाँ पे मैं डिफेंड करने की सोच रहा था, पर किसी ने जैम कर दिया है, तो अभी नवीन भाई कॉल करेंगे या फोल्ड करेंगे. नहीं तो हम एक बीबी डाल देते सूटेड के साथ. नवीन भाई फोल्ड्स एंड आई ऑब्वियसली ओपन माय एस फोर फ्रॉम बटन. देखते हैं मनीष भाई क्या करते हैं. ऑब्वियसली ही इज गोना डिफेंड ऑन दिस बोर्ड. आई विल स्टार्ट विद अ चेक, बट विद ये बटन की भी रेंज है, बिग ब्लाइंड की भी रेंज है, तो छोटा बेट तो कर ही सकते हैं. बस चेक रेज ना आ जाए इधर, राइट. वी डोंट वांट बी चेक रेज्ड. वी डू हैव एस ऑफ हार्ट्स, सो प्रोबब्ली वी कुड हैव चेक्ड एंड रियलाइज्ड आवर इक्विटी. या रेज तो करेंगे मनीष भाई, बिकॉज एंड आई एम गोना कॉल दिस विद एस ऑफ हार्ट्स. बिकॉज ऑब्वियसली ये बिग ब्लाइंड के रेंज में ज़्यादा होता है, पर ऑब्वियसली बटन ऑल्सो हैज़ अ वेरी वाइड रेंज, राइट. तो देयर यू गो, वी हिट द हार्ट. मनीष भाई चेक्स बैक नाउ. वाओ ओके, मनीष भाई चेक्स बैक. तो आई एम गोना गो दिस मच टू रिप्रेजेंट अ हार्ट. इफ ही जैम्स नाउ इट्स गोना बी प्रीटी सैड. आई लव टू फोल्ड दिस. But I think I can. Wow, that's a good river. That's a great river. But Manish bhai can have 7-8, 7-6.
question is, do I jam this or do I go small? No, I'm gonna jam this. Will Manish Bhai make the call with a 7? Please have a 7. Please have a 7, Manish Bhai. No, he folds. He folds. Probably if I had gone small, no, I mean, if... Nah, he has to fold his 7 also there, right? Yeah, he's capable. He's good enough to fold his 7. Yeah, he's good enough to fold his 7. So, chota bet, maybe he would have folded, I guess. But if I had bet small, probably he would have bluffed at it. That's one possibility. Five, six is gonna be a fold. Guys, main chocolate try kar raha hu yaar, main khali baith baith ke bore ho gaya. I'm gonna try this chocolate. KitKat dark chocolate coated wafer. Ye try karte hain. Abhi itna bada KitKat kab se aane laga? I don't know who's got this. Was it me or was it my wife? But कभी इतना बड़ा किटकैट, किटकैट यूजुअली छोटे छोटे पैकेट्स में आता है ना, इतना बड़ा किटकैट देखा किसी ने? ये देखो कितना बड़ा है. I'm gonna A6. It's gonna be a hold. Ajit Singh Arora, welcome to the stream, bro. Says, good luck, bro. I'm playing as Ace Bob. PPL 56, hope to see you on my table. 56 is third at under. Yes, let's go. Good luck to you, Ajit. Yaar, mere paas na 56 mein, haan, dikha to raha hoon. Mere paas na 56 mein 18 big blind hai, yaar. Aur mera teesra bullet hai. So, agar ye bust ho gaya, to I don't think I would wanna rebuy. Probably I won't be. Kitna hai ye, 18 big blind? Matlab rebuy karunga to bhi 20 hi milega. But yeah, hopefully I survive this and I meet you on the tables, man. Good luck, sir. यहाँ पे मैंने वो दिखाया क्या हैंड या पूरा completely miss ही कर दिया मैंने. मैंने उसको ये record भी नहीं किया होगा और I don't know what's wrong with me. आजकल मैं record करना ही भूल जाता हूँ. ये weekend में बैठ के मुझे थोड़ा reels भी बनाने हैं, guys. I have to make a few reels. Yeah, I'm gonna start opening 2x now. 5, 3x is a bit too much. We are, I mean, we still are an hour away. We still are an hour away. And we get 3-bet by Mukesh Bhai. Ace, agar 3-bet call karna hai, toh Ace-5 is better than A6, A7, A8. But do I wanna call a 3-bet here? My position is 17th, right? My position is 17th. Mukesh bhai 3 bet karte hain kya zyada? 1.27, mera to inse bhi kam hoga na. 1. mera bhi utna hi hai. Naveen bhai ka kitna hai 3 bet? Ye bhi acha player hai na, iska 3 bet kitna hai? To hum dono 3 betting. Chalo yaar, easy ho gaya. Main soch raha tha call karne ko. Kings versus ace queen. So you 3-bet, I 4-bet needs a ace and an ace only. Ooh, I would have gotten there. But mujhe aane dete kya? Let's go, Mukesh bhai, our friend of the stream wins a pot. But mujhe wo river tak pahunchne dete kya? Nahi na. Mukesh bhai wouldn't have let me reach till river. This is actually a good KitKat, dark chocolate KitKat. This is the first time I'm having a dark chocolate KitKat. Yeah, chale jaun kya isme? History suited se chale jaun kya? Open karta hu and fold kar dunga. Yahan pe I think I can open this instead of limping it this time. Let's go, we take it down.
इसको आना ही था ना। या मेरा मेरा क्या प्लान था, ओपन एंड फोल्ड था ना। तुम कॉल कर लो भाई। नहीं, ईस्टर्न ऑफशूट ज़्यादा हो जाएगा, ज़्यादा नहीं होगा एक्चुअली, पर मुझे एक ही टेबल नहीं खेलना है तो इसको थोड़ा अच्छा एंड के लिए वेट करते। मनीष भाई कह रहे A7 सूटेड था भाई, शिट सेवन से पर आप कॉल नहीं करोगे ना, उधर चार हार्ट आ गया। तो मुझे तो बस किंग ऑफ हार्ट से कॉल मिल रहा था ना उधर, किंग ऑफ हार्ट्स, किंग सेवन होना चाहिए था आपके पास विद किंग ऑफ हार्ट्स, तब मज़ा आता। क्या फ्लॉप था आपके लिए? बढ़िया, अच्छा फ्लॉप था आपके लिए। मैं लकी हो गया, रिवर पे हार्ट आ गया मेरे को, मतलब टर्न रिवर दोनों पे, और अभी मैं कंप्लेन कर रहा था कि भाई मेरा फ्लश नहीं बनता। अच्छा हुआ 16 बिग ब्लाइंड हम जीते उधर। सैयद सेज अजीत सिंह इन द हाउस, यस अजीत सिंह अरोरा गोज बाय द आईडी एस बॉब इन द हाउस। सैयद व्हाट्स हैपनिंग विथ योर, व्हाट्स हैपनिंग विथ योर टूर्नामेंट ब्रदर, यू बस्टेड द 12 लाख वन ना, एसेस कुछ तो, एस किंग वर्सेस एसेस। ऑल्सो आर अजीत सिंह इज नाइन्थ, he has a huge stack here. Where is our Zina Markolov? Manish bhai ka bhi idhar acha khacha stack hai. Yeah, I'll open this from hijack. Yeah, oh I like it. The kid, I don't know what to tag him as, but what is this difference man, 24 VP and PFR is 2, so I'm gonna tag the kid as right now very very passive, right? So I don't know, I don't have enough colors here to tag. Pablo Ko I can tag as a decent player now after looking at him, after seeing him play for so many times. I mean, so many hands, sorry. Now, I'm gonna fold this. Abhishek, oh, sorry, messages. Rohan Singh, Rohan Khan says, Ajit sir, big fan. Aaj hi dekh raha tha aapka stream. Are, you stream also, Ajit? He says, you're a streamer? Oh, shit, I didn't know, man. What's your channel, sir? If you can put your channel link. Or do I just have to search under the gun? Fuck it. Do I just have to search Ace Bob or Ajit Singh and I'll get it? Oh, I didn't know that we have a streamer amongst us. Let's go. Rohan Khan is a big fan. Oh, Rohan, I didn't know that Ajit is a streamer. Abhishek Rao, welcome to the stream. Any advice to beginner poker player? Hi from Kannadiga. Hey, let's go. Naveen bhai needs a chop chop? No, it won't be a chop. Welcome, Abhishek. New nam ur nimdu uru yaudu sir. Ya uru nimdu Karnataka dalli. So Abhishek is from Karnataka. So we both have the same mother tongue. So I was asking him which place is he from in Karnataka. Advice to a beginner would be to just probably watch streams. I mean, I'm saying you won't be able to learn much from my streams, but I'm saying watch watch Raise Your Edge, and there's this YouTube channel called Grips. There is PokoCoaching.com, Jonathan Little, Lex Weldows, any streams you get your hands on, right?
Fuck my life. So what, I have to call for a deuce? A diamond is okay. So yeah, just watch streams, watch videos, and don't, I mean, you have to put volume, but right now play within, like, manage your bankroll really, really well. Play within your bankroll. Don't play a 5,000, 6,000 rupee tournament, right? If you're just starting out, play the smallest possible tournament. So on Jungly, there is a 500 rupee tournament at 5 o'clock, 5, 600, 700 rupees. You can play those, right? Play those, get a feel for it. And then probably once you get a score, then you can move on to the next stage, which would be a 1,000 rupee tournament, then a 1,500 rupee tournament, then a 2,000 rupee tournament, right? So do that. And mostly just watch, I would say, watch a lot of content on YouTube, right? There are like, yeah, Ape Styles, Lex Weldows, Raise Your Age, Cripsed, Poker, yeah, Jonathan Little's Poker Coaching. You get a lot of free content also through pokercoaching.com. So yeah, do that. But the most important advice that I would give you is just don't play outside your bankroll. So in tournament poker, we follow a bankroll, minimum bankroll of 100 big blinds. So if I'm playing a 5,000 rupee event, I need to have at least 5 lakh rupees as my poker bankroll, right? At least. But usually if you are playing poker full-time, then you need tournament poker full-time, then you need at least 200. Some people have 250, 300 also. So yeah, manage your bankroll. So limbs, okay, this guy's limping. Yeah, red tag. That's what I was wondering. Look at this difference. I want to raise this. Yeah, I think I'll raise this. But this guy's not folding, right? He played a hand after so long. He's not folding. Okay, let's come here. I'm going to be jamming this. He folds. Now, will the kid fold? Yeah, everyone folded. Let's go. We take it down with King Queen. Okay, we get a call here for the bounty. Let's hope. Let's win this. Oh, Suyog is on our table. Suyog was just... 1 second. Okay, hold it. Oh, no queen. Let's go. We get a double up. That's nice. That is nice. We do get a double up. And we get ace jack right after that. So yeah, I'm gonna open. If somebody opens, I'm jamming. Yeah, okay. This is my chance, right? For back-to-back double ups. Rank is 30 out of 44 players. Right? Yeah, so I have to go for it again. Good luck, us. It's a straightforward jam. 25 big blinds. Ace jack offsuit would be a jam. Let's just hope that we don't run into... Oh my god, this guy calls again. Back-to-back double-ups from the same guy would be pretty awesome, right? I mean, we don't want to be dominated here. Oh my god. Ace. Come on, ace. Ace! Not the jack, I wanted the ace. It's pretty unreal. Okay, I'm not rebuying here. GG us in the small one. We fired 3 bullets. Nothing happened, so I'm gonna let this go. Let's just come here then. Yeah. Yeah, so that's my advice, Abhishek. Seat says I got knocked out. Lost Ace King versus A7 straight on running rivers. 35 BB pot. Ah, GG, brother. Husky. Owl Mist. So, are you a pet owner? Do you love dogs, Husky? I have 2 dogs, both indies though. I don't have a husky. And the place where I stay, probably I shouldn't be keeping huskies. Because I stay in Goa. Welcome to the stream, man. Husky Howl Mist. How much money have you made playing poker this year? Man, I don't keep a track of an exact amount. But I think this year has been decent. It's not been great. And I shifted to Goa from Haryana in December. So most of January I didn't play. Most of February I was playing only live, where I was breaking even, right, or one buy in profit. And then in March I grinded tournaments day and night for 25 days, where didn't chip anything big, but made cashes here and there.
So luckily I was, touch wood, I wasn't in loss. So yeah, this year has been slow, but I'm not in loss. And this month we've had one fifth place finish. We had some caches here and there on the stream. So I think we're doing okay for this year. It's nothing great, but I think we're doing okay. So Shobhit has started doing this. He's started keeping an Excel where he writes down everything. So last time, what did this? I'm just gonna call this weird dude. I'm just gonna call him off and see what he shows. Now, okay. I think I can just. It's safe to say I can fold this. He can show an 8. He can show, because club. I have the club. Correct. Or he can just have trips now, right? So I'll let this go. Yeah, it's been okay. So Shobhit is doing that. He's keeping an Excel where he sees how much he's made, writes down every bind and all. I don't do that, almost. Whereas I should, but everything is recorded in my this thing now, tracker. So I don't do that. So I can't give you an exact number, but I think I'm doing okay. But nothing great. No big score. I guess the biggest score for me this year was the fifth place finish, or the 92,000 something. So that was the biggest score. Yeah. Seahawk says, even I'm on 56 right now, chip leading. Yeah, I saw you were on my table also, but I busted that, man. Like, I got 10s, I got a double up, and then I got too greedy. But I mean, 20 ace jack, I have to go with it, right? I was like in 30th position out of 44 people. What do? I go with it. And the same guy who gave me double up woke up with queens. And did I fucking record it? I didn't, right? Fuck my life. I didn't, I think. What's happening with me? And good luck, man, Suyog. I saw, yeah, you had a huge stack. So let's make it count, sir. Poker with King Hyper says, good luck, boss. How's it going? I mean, ek to gaya bhai. Welcome to the stream. एक टूर्नामेंट तो गया, तीन बुलेट मारे हमने, कुछ हुआ नहीं, एक भी बाउंटी लिया नहीं हमने, पर बड़ा वाला बचा हुआ है, और इसमें हम चल रहे हैं 20th आउट ऑफ 66 पीपल. मिनकैश 10,000 पहुंच गया क्या? हाँ पहुंच गया, तो अभी इससे ज़्यादा तो कम होगा नहीं ना, शायद हो भी जाएगा, क्या पता, क्योंकि अभी भी 40 मिनट. यार ये बंदा बटन से इस बार ओपन किया हुआ इन्हें, इसका देख रहे हो गाइस, 20 का डिफरेंस है, बंदा ओपन कर रहा है. मैं कॉल कर रहा हूँ यार, बड़ा स्टैक है हम दोनों का. यार आई कॉल एंड प्ले दिस. अब ये एस किंग जैक 10 दिखाएगा तो मैं कुछ नहीं कर सकता, बट लकीली इट्स अ रेनबो बोर्ड. ही चेक्स नाउ आई थिंक. अरे ये पिछली बार भी चेक करके जैम किया था ना, तो आई एम गोना चेक इट अगेन. ओके I think now probably, unless he has pocket sixes, I think I'm good here, right? Yeah, okay. I mean, I have to play conservatively against this dude. Any other dude, I'm 3-betting or doing something or getting it in, but you never know what will he show up with. Rohan Khan, अरे नहीं, अजित सर पोकर बाजी में कर रहे थे. Oh, is it? कब किया उन्होंने स्ट्रीम, कब किया, मैं भी देखता है जाके. नाइस मैन, आई एम गोना चेक योर स्ट्रीम आउट सर. अभिषेक राव सेज, आई एम फ्रॉम उडुपी ब्रो, वी फ्रॉम, आई एम फ्रॉम धारवाड, बट आई डिड स्टे इन निट्टे फॉर 4 years, दैट्स वेयर आई डिड माय इंजीनियरिंग फ्रॉम, वेरी क्लोज टू योर टाउन. नेवर बीन टू उडुपी मच दो. I've passed through Udupi, gone to Mangalore. Karkada was the bus stand for us, the big bus stand. Gone to Mangalore, gone to Manipal. Manipal used to be the hangout place for us. Yeah. My wife is from your area. She's from Honavar, the coastal belt. Yeah. Welcome, sir, Abhishek.
मनीष भाई, अच्छा इसने लिम, अरे यार ये बहुत तंग कर यार, इसको टेबल से निकालो ना यार, क्या कर रहे हो। 40 मिनट बचा लेटरेज का, स्टैक किया अपने पास 87,000, सो दैट्स 4 टाइम्स द स्टार्टिंग स्टैक, नो नो 25K इज द स्टार्टिंग स्टैक, सॉरी, सो दैट्स 3 टाइम्स द स्टार्टिंग स्टैक, ओके दैट्स 3 टाइम्स द स्टार्टिंग स्टैक। Husky says yes, I had a golden and a husky, they both died. So my parents, my first dog when I was still with my parents was a German Shepherd. Its name was, we named it Pharaoh, short for ferocious, that's why J Pharaoh everywhere, right? And that passed away, then we got another one. So that lived its full life, like 12-13 years, right? That's the normal for a German Shepherd. So that passed away, but the next one we got, again a German Shepherd, a pure breed, right? And my parents were at a place called Gulbarga in Karnataka, which is a very very hot place, right? Probably not the best place to have a German Shepherd. That the second German Shepherd, we named him Pharaoh Jr., so Pharaoh again, and that dog's got so many skin infections and all of that. So and that guy passed away pretty soon, like in 7-8 years, right? Very recently, this is like a year back, he passed away. And then so my parents still wanted a dog, so I told them, please, as long as you're in Gulbarga, you're in a place which is very hot, humid or whatever, just don't get a thick coat dog, right? Like, don't get a husky, don't get a German Shepherd, right? Don't do that. So this time they've gotten an Indie. So a mother dog had a litter right next to their house, and they just got a dog from there. So I'm like, yeah, just get an Indie, they can survive anywhere, any weather in this country, they can eat anything and survive, they won't have these skin issues, skin infections and all of that. So yeah, we have two Indies. One I have adopted, I had adopted when I was in Bangalore. So she's my eldest, she's like fuck, how do I keep count of the exact year? So I'm very bad with numbers and age. So she's around 7-8 now. 7, I guess. And my the younger dog is a male dog. And we got him, adopted him from Mumbai. So again an Indie. Should I be opening? I can actually not open this. So with the 11 BB ka stack on the big blind, I don't wanna be another guy with 11 big blinds there. So yeah, we got him in Mumbai and he's 4 now, I guess, around 4 or 4.5. So yeah, I asked Shobit as well, he said he's 2 lakhs down. Yeah, he's keeping like an actual track with Excel sheets and all of that. I'm not doing that, but it's been a decent year till now for me, because I've not played much. So March was the year where I played a lot of poker, was grinding Dina Dinda on Jungly, and I was grinding another series on another site. Like, I played a lot of poker. But that month didn't happen. It didn't happen for me. I didn't win a big tournament. I didn't have a big score. But luckily, I had decent scores here and there. So, I wasn't in loss. So, yeah. It's been an okay year till now. I can't complain. As long as I'm not losing money in poker, I'm not complaining, man. And tournament poker, there's so much variance, right? As long as you're not losing money in a game which has so much variance, right, where it's all volume dependent, and when I'm not putting volume, when I'm not playing 7 to 8 tournaments every day to justify being a tournament grinder, then I can't complain as long as I'm in green. So yeah, hopefully we do ship or run deep in one of the big events in the coming months. Can't be defending 4-8 offsuit. We'll let that go. TDS kitna gaya last year? Yehi bol do sir. Are. it was an okay year, man. I can't complain. You can just, like, most of it has been on the stream only. You can just go back and see, like, the scores. It has been an okay year. I can't complain.
I can't complain. Can't be complaining at all. So we have one table. Yeah, I can limp my suited jack deuce. Or I could have opened also, but Mukesh Bhai has a big stack. Yeah, I'll have to call this off because it's suited. Mukesh Bhai bhi kafi kamal liya. I'm gonna be calling this. Yeah, easy fold now. If he wants to take it down, because I'm unblocking the clubs also. So yeah, half pot. I mean, I can check raise because this is probably better board for me. But then he can easily have ace, king, ace, jack, ace, 10 of clubs, right? So he has to continue. So doesn't serve the purpose. I'm gonna let this go. Jack 4 offsuit on the button. It's not gonna be an open. I mean, no matter what these guys do, I'm not opening Jack 4. आज तो लग रहा है दोनों में ITM हो जाएगा. आपका मेरा तो एक चला गया था. मेरा तो एक ही बचा है बस. आप दोनों में डीप रन कर रहे हो क्या? लेट्स गो. गुड लक रोहन भाई. गुड लक कर दो दोनों में ITM. बट सिर्फ ITM का मत सोचो. अगर ITM के आसपास भी कोई अच्छा स्पॉट आता है तो ले लो, बिकॉज गॉट गो फॉर द शिप, राइट? क्योंकि आप हम जितना जल्दी समझ लेना टूर्नामेंट पोकर में, जब तक हम ये तीन जगह पे या टॉप फाइव पे फिनिश नहीं करेंगे तब तक हमें असली पैसा नहीं मिल रहा है. कोई भी टूर्नामेंट में असली पैसा टॉप थ्री या टॉप फाइव उधर ही है भाई. क्वेश्चन इज इफ आई ओपन आम आई कॉलिंग ऑफ 10 BBs. नो आई डोंट, सो आई एम नॉट गोना ओपन इट. और शुड आई बी ओपनिंग इट एंड फोल्डिंग इट? आई थिंक आई शुड बी, राइट? So what if he jams and I'm not calling? I'll lose two big blinds and I fold. Yeah, I should. Yeah, I should have opened it. You gets raised. Go all in. Arre, dono ke pas queen queen. Dono ke pas full laws. Kya fata fat khela dono ne? Bet raise all in call. सब स्नैप स्नैप हो गया. ब्रो आई स्ट्रीम डेस्टेड ऑन बजिया. समवन रोहन वाज टेलिंग मी नाइस मैन. आई एम गोना चेक इट आउट. आई एम गोना चेक इट आउट सर. आई विल चेक इट आउट. आई डू कीप वॉचिंग द स्ट्रीम्स एवरी नाउ एंड देन. बट या आई वाज आउट यस्टरडे डे बिफोर. फॉर लास्ट टू डेज आई हैव नॉट बीन एट होम. आई हैव बीन जस्ट रोमिंग अराउंड. माई स्कूल फ्रेंड्स वर विजिटिंग. सो या आई वाज पार्टिंग प्रीटी हार्ड. Yeah, I will check it out after the stream. I'll watch the highlights. Nice. Welcome, sir. I'm gonna have another Kit Kat. I'm fucking exhausted now. Another 15 minutes for the break. That's a long time. चालीस बिग ब्लाइंड हो गया अभी मेरा. कॉलिंग ऑफ अ जैम. Don't mind that also.
Can't be defending 8-4 off. I'm gonna be folding this. Okay. आफ्टर स्ट्रीम मैंने पूरा देखा था, बहुत मज़ा आया जिस हिसाब से आप हैंड समझ जा रहे थे. अच्छा अजीत भाई को बोल रहे हो आप, आई वॉच इट. लगता है अच्छा था उनका स्ट्रीम, रोहन भाई तो काफ़ी खुश है उनसे. आई ऑल्सो वॉच इट. 569 इन द हाउस, गुड लक ब्रो, थैंक यू सर, वेलकम टू द स्ट्रीम, वेलकम टू द स्ट्रीम. भाई हमारा एक टूर्नामेंट बस्ट हो गया, उसमें 3 बुलेट मारे हमने. पता नहीं आज क्या मेरे को एक और एक्स्ट्रा मारने का जोश आ गया, बट लकीली द वन विच मैटर्स उसमें हम अभी तक हैं. बट आई डोंट नो कितनी देर तक रहेंगे. 25th है हम, थोड़ा 57. आज किसे शोभित भाई आ गए? यस शोभित भाई आ गए. या इवन इफ एवरीवन इसका इसको टैग क्या दिया है भाई, टाइट है बंदा. अरे दोनों स्ट्रीम फ्रेंड एक ही टेबल पे, रोहन भाई भी अपने टेबल पे आ गए. चलो कोई तो टैग नहीं हुआ, हो गया ना. सोच रहे हैं मुकेश भाई, नहीं डजंट गेट कॉल्ड. रोहन खान से सेम टेबल, और ये देखो मुकेश भाई चले गए. रोहन